إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله کہ جماعت احمدیہ یو کے کا جلسہ سالانہ جو 25واں جلسہ سالانہ ہے بخیر و خوبی اختتام کے مراحل میں داخل ہو رہا ہے اور یہ آخری تقریر ہے جو اس جلسے میں کی جائے گی اور اس کے بعد جیسا کہ ہماری سابقہ روایات ہیں محبت سے ایک دوسرے سے ملنے کے سلسلے جاری رہیں گے اور پھر الوداع کی تلخ آزمائشیں بھی آئیں گی مگر ان باتوں کے ذکر سے پہلے میں اپنا خطاب کرنا چاہتا ہوں کیونکہ یہ باتیں تو دعا کی تحریک کے لیے آخر پر پیش کی جائیں گی. آج کے خطاب کے لیے میں نے دنیا میں رونما ہونے والی عظیم الشان تبدیلیوں کا موضوع چنا ہے جن کا محور روس ہے. روس میں جو عظیم انقلاب رونما ہو رہا ہے اور جس کے نتیجے میں روس کے ماحول میں گرد و پیش اور روس کے اندر بھی ریاستوں میں بڑی بڑی تبدیلیاں پیدا ہو رہی ہیں ان سے متعلق کچھ تو سیاستدانوں کی آراء ہیں اور کچھ مذہبی رہنماؤں نے ان حالات میں دلچسپی لینی شروع کی ہے, کچھ اقتصادی نقطۂ نگاہ سے ان باتوں پر خیال آرائی کی جا رہی ہے اور میں چاہتا ہوں کہ جماعت احمدیہ عالمگیر کو اپنے نقطۂ نگاہ سے یہ ساری بات سمجھاؤں کہ یہ ہو کیا رہا ہے اور اس کے کیا نتائج ظاہر ہونے ہیں اور ان نتائج کو پیش نظر رکھتے ہوئے جماعت احمدیہ کو کیا تاریخی کردار ادا کرنا ہے اور کیا مذہبی کردار ادا کرنا ہے جس کے لیے ایسے قطعی شواہد موجود ہیں کہ خدا کی تقدیر نے پہلے ہی سے فیصلہ کر رکھا ہے. روس میں جو محرکات اس انقلاب کا موجب بنے جو ابھی اپنی ابتدا کی مراحل سے گزر رہا ہے وہ چند ایک بڑے بڑے محرکات ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. دنیا کے دو بڑے بلاک, دو بڑے گروہ ابھرے جنہوں نے اس صدی کے اکثر حصے پر سایہ کیے رکھا, ایک مشرقی بلاک اور ایک مغربی بلاک. مغربی بلاک کا ترہ امتیاز آزاد سرمایہ کاری ہے اور آزاد سرمایہ کاری کا اگرچہ کوئی بنیادی سائنسی فلسفہ نہیں ہے لیکن ایک لمبے تجربے سے انسان نے مل جل کر رہتے ہوئے جو اقتصادی نظام سیکھا وہ ترقی کرتے ہوئے آج مغربی اقتصادی نظام کی صورت میں دنیا کے سامنے ہے. اس کے برعکس کارل مارکس نے وہ سائنسی اقتصادی نظام پیش کیا جو جس کو سائنسی میں اس غرض سے کہہ رہا ہوں کہ اس کی بنیاد سائنسی طرز فکر پر تھی اور ڈائلیکٹیکل مٹیریلزم کی فلسفی یعنی ایک تاریخی عملی جد و جہد جو مادی جد و جہد کی حیثیت رکھتی ہے اس کے عوامل پر اس کے محرکات پر غور کر کے اس نے ایک نظام دنیا کے سامنے پیش کیا جسے ہم عرف عام میں اشتراکی کمیونسٹ سوشلسٹ سائنٹیفک سوشلسٹ نظام کے طور پر یاد کرتے ہیں. آج جو واقعات رونما ہو چکے ہیں ان کے نتیجے میں
मगरबी दुनिया में एक बहुत ही बरतरी का एहसास नुमाया होकर उभरा है और मगरबी निज़ाम इक्तसादियात और निज़ाम हुकूमत इन वाक़ियात के नतीजे में ये महसूस कर रहे हैं कि ये हमारी फतह है और इश्तराकियत की शिकस्त है। क्या वाक़ियतन यही बात है या इन अवामिल में डूब कर मज़ीद तहक़ीक़ की ज़रूरत है कि जो कुछ हुआ क्यों हुआ और क्या हो रहा है। मैं समझता हूँ कि ये इतनी खुली खुली फतह का किस्सा नहीं बल्कि बहुत ही पेचदार मामलात हैं और इन हालात का जब तक बालिग नज़री के साथ गहरा तज़िया ना किया जाए हम यकीन के साथ नहीं कह सकते कि हम तरफ बढ़ रहे हैं या जंग की तरफ बढ़ रहे हैं, हम सुकून की तरफ बढ़ रहे हैं या बेइत्मीनानी की तरफ बढ़ रहे हैं, और क्या आगे बढ़ रहे हैं या पीछे की तरफ लौट रहे हैं। ये सारे सवालात हैं जिनका जवाब सही वाक़ियाती तज़िये के सिवा मुमकिन नहीं है। जहाँ तक इन बुनियादी मुहर्रिकात का ताल्लुक़ है वो चंद हैं जो मैं आपके सामने रखता हूँ। मिस्टर गोर्बाचोफ जो इस वक्त रूस के लीडर हैं, मेरे नज़दीक वो इस सदी के इस आखिरी हिस्से के एक बहुत अजीम रहनुमा हैं जिन्होंने हालात का सही तज़िया करके बड़ी जुरत के साथ ऐसे इकदामात किए जिन्होंने इकदामात के एक सिलसिला जारी कर दिया और तारीख में उनका नाम हमेशा सुनहरी हरफों से लिखा जाएगा। लेकिन अगर वो तारीख बनने से पहले इंसानी तवज्जोहात और रुझानात ने गलत करवट ली तो वो सुनहरी हरूफ की बजाय सुर्ख हरूफ से भी लिखा जा सकता है। इसलिए हालात का तज़िया करते हुए हमें बहुत ही एहतियात की ज़रूरत है और तमाम दुनिया की रहनुमाई की ज़रूरत है। यानी आप अहमदी जिनको खुदा ताला ने दुनिया में अमन के क़याम का ज़रिया बनाया है और एक ऐसी जमात बनाया है जिसका दुनिया की हुकूमतों से कोई ऐसा ताल्लुक़ नहीं कि हमें उनसे कोई तमन्ना हो, कोई ख्वाहिश हो, कोई लालच हो, बल्कि हम ऐसे मुकाम पर खड़े हैं और यकीन के साथ ऐसे मुकाम पर खड़े हैं कि जिस मुकाम का कुरान करीम ने ज़िक्रिन अल्फाज में फ़रमाया कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरजत लिन्नास तामुरून अन्नास बिलमारूफ व तनहौन अनिल मुनकर। तामुरून बिलमारूफ व तनहौन अनिल मुनकर कि ए उम्मत मोहम्मदिया, तुम वो उम्मत हो जो बेहतरीन हो, आज तक जितनी उम्मतें दुनिया में कायम की गईं उनमें सबसे बेहतरीन हो। क्यों बेहतरीन हो? उखरेजत लिन्नास से, इसलिए कि तुम बनी नौ इंसान के भलाई की खातिर पैदा किए गए हो, इसलिए कि खैर तुम से दूसरों की तरफ रवाना होगी। यानी तुम खैर मांगने वाले और खैर हासिल करने के लिए नहीं बनाए गए बल्कि दुनिया को खैर अता करने के लिए बनाए गए हो। बस जैसा कि हज़रत अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पर खैर की ये तारीफ़ फरमाई कि यदुल उलिया खैरुम मिन यदि सुफला, उसका इसी आयत के मज़मून से ताल्लुक़ है कि उम्मत मोहम्मदिया तब तक खैर उम्मत कहलाएगी जब तक उम्मत मोहम्मदिया का हाथ ऊपर रहेगा, ये अता करने वाला हाथ रहेगा, मांगने वाला हाथ नहीं बनेगा। बस इस पहलू से चूँकि जमात अहमदिया ये अज़्म नौ लेकर उठी है कि हम उम्मत मोहम्मदिया के इस अजीम मुकाम को लाजमन दोबारा हासिल करेंगे और एक मांगने वाली और दूसरों की तरफ खैर की के हाथ बढ़ाने वाली उम्मत की बजाय लोगों को अता करने वाली उम्मत बनेंगे, इसलिए इस मज़मून का मौजूदा हालात में समझना ज़रूरी है। आपसे तवक्को है कि आप तमाम दुनिया की इल्मी रहनुमाई करें और हक़ व सदाकत के साथ रहनुमाई करें और पूरे सच्चे पुरखलूस जज्बात के साथ रहनुमाई करें, दुनिया की लीडरशिप को बताएं
कि इन मौाक़े पर इस इन अहम तारीखी मौाक़े पर उन पर क्या ज़िम्मेदारियाँ आयद होती हैं। सो मुहर्रिकात की बात चल रही थी, पहली बड़ी वजह जो इस इनकलाब का पेशखेमा बनी वो इनफरादी आज़ादी का फुकदान है। इश्तराकियत एक टोटलिटेरियन फिलॉसफी है, यानी जिसमें इज्तमाईयत पर इतना ज़ोर दिया गया है कि इनफरादियत उसके साए तले दब कर कलअदम हो चुकी है। और इनफरादियत वो बुनियाद है जिसके ऊपर सोसाइटी कायम हुई थी। अगर इनफरादियत ना होती और इसको अव्वलियत हासिल ना होती तो सोसाइटी को कोई वजूद मुमकिन नहीं था। हर इंसान को खुदा ताला ने एक पहलू से खुदगर्ज बनाया है और अपने किसी हक को वो किसी कीमत पर छोड़ने के लिए फितरी तौर पर तैयार रहीं जब तक उसके बदले कुछ हासिल न कर रहा हो। बस अफराद ने जब सोसाइटी के असर को कबूल करने का फ़ैसला किया और कुछ हकूक़ अपने सोसाइटी की खातिर छोड़े तो उसकी गरज ये नहीं थी कि इनफरादियत की ताकत कमज़ोर हो गई थी, बल्कि हर फर्द को अपनी इज्तमाई ज़रूरियात के लिए मजबूरन सोसाइटी का मरहून मन्नत होना पड़ रहा था। और इसी असूल पर रफ्ता रफ्ता सोसाइटी तरक्की करती चली गई। बेहतरीन सोसाइटी वही है जिसमें फ़र्द और इज्तमाईयत के दरमियान तवाज़ुन कायम रहे और उसी हद तक और सिर्फ उसी हद तक फ़र्द से कुछ ताकतें सलब की जाएं जो तमाम अफराद के मजमूए के लिए और हर फर्द की अपनी बका के लिए उससे सलब करना ज़रूरी है। सो गिव एंड टेक, यानी कुछ दो और कुछ लो का असूल फ़र्द और सोसाइटी के दरमियान फैसला कुन असूल है। ऐसा निज़ाम जहाँ इनफरादियत को मिटा दिया गया हो सकता है वो सैकड़ों साल तक न टूट सके। और इस वजह से मैं ऐसा पजमुर्दा हो चुका हूँ कि मैं अपने ही मुल्क में अपनी ही कौम को अपने ही हाथों बेड़ियाँ पहनाकर खुश नहीं रह सकता। और मेरा ज़मीर मुझे दिन रात मलामत करता है कि तुम क्या कर बैठे हो। बहरहाल ये एक लंबी गुफ्तगू है और दिलचस्प तारीखी गुफ्तगू है। खुलासा कलाम ये है कि उसने ये बात लाजिमन महसूस की कि इश्तराकी इज्तमाई निज़ाम सारी कौम को बेड़ियाँ पहनाए बग़ैर पनप नहीं सकता। मज़ीद बरां जो दूसरे बाज नताइज इससे पैदा हुए वो ये हैं कि वो छोटी पार्टी जो ऐसे निज़ाम पर काबिज़ होती है वो लाजिमन मनफियत हासिल करती है, और जहाँ रिज़्क़ की कमी हो वहाँ गैरमामूली मनफियत के हसूल की तलब बढ़ जाती है। अब यहाँ आजकल खुदा के फल से रोटी का निज़ाम बड़ा अच्छा चल रहा है, किसी को कोई भूख की फिक्र नहीं है। जहाँ दो रोटियाँ उसके काम आएंगी वो तीसरी की ख्वाहिश ही नहीं करेगा, लेकिन अगर उसको यह ख़तरा हो शायद रात के वक्त तीसरी दो रोटियाँ ना मैसर आ सकें तो वो तीसरी भी छीनने की कोशिश करेगा। और ये हमेशा ये नफ्सियाती रुझान उस वक्त पैदा होता है जब कमी महसूस हो। चुनाचे जंगों के मौके पर जब खांड गायब हो जाती है, अंडे गायब हो जाते हैं, मुर्गियाँ गायब हो जाती हैं, इस किस्म की रोज़मर्रा की ज़रूरतें नहीं मिलती तो ज़रूरी नहीं हुआ करता कि कौमी इक्तसादियात अचानक इस अदना मुकाम तक गिर चुकी है, बल्कि इंसानी हिर्स और इंसानी खौफ कौम की इक्तसादियात पर के साथ एक होली खेलते हैं जो कौम को तबाही तक पहुंचाती है। खुदगर्जी और अफरा तफरी और तलब पैदा हो जाती है। बस लाजिम था, और कोई दुनिया की ताकत इस फितरी रुझान को बदल नहीं सकती थी, कि रूस की और दीगर इश्तराकी ममालिक की इश्तराकी पार्टियां गिरती हुई इक्तसादियात में अपने लिए मनफियत हासिल करने की कोशिश करें। और ये रुझान गुज़श्ता 10-15 साल में बढ़ता चला जा रहा था। अब वो अवाम जो इस उम्मीद पर इस जन्नत के तसव्वुर में एक लंबे अरसा तक खून की कुर्बानियां पेश करके
एक निज़ाम को हासिल करने में कामयाब हुए। जब उन लोगों ने ये देखा और देख रहे थे कि रोटी के नाम पर जो निज़ाम लाया गया वो बिलाखिर उनको रोटी से महरूम कर रहा है, एक डबल रोटी के लिए बाज़ दफ़ा सैकड़ों मीटर या उससे भी ज़्यादा मीलों तक क्यू लगा करते थे, और दिन ब दिन खाने की चीज़ें कम होती चली गईं, रहने की सहूलतें कमतर होती चली गईं, और बाज़ एक एक कमरे में दो दो तीन तीन ख़ानदान इस तरह ज़िंदगी बसर करते हुए देखे गए कि उनके लिए जिस्मानी तौर पर मुमकिन ही नहीं था कि बयक वक्त उस कमरे में समा सकें। और आज भी रूस के बाद हिस्सों में यही हालत है। बस एक तरफ फौजी ताकत इतनी बुलंद कि दुनिया की चोटी की फौजी ताकत के मुकाबले पर खड़ी हो, और दूसरी तरफ इक्तिसादी हालत इस तरह गिर चुकी हो कि अपने अवामुन नास की तस्कीन जान और तस्कीन दिल और तस्कीन मैदा के कुछ भी ना रहे, लाजमन इससे एक बहुत बड़ा खला पैदा होता है और अदम तवाज़ुन पैदा होता है। और जहाँ अदम तवाज़ुन हो वहाँ कानून कुदरत लाजमन ऐसी इमारतों को मुनज़्ज़म किया करता है। ग्रेविटेशन यानी ज़मीन की कशिश सिकल एक गालिब ताकत है। आप खड़े हों, आप में ताकत भी हो, लेकिन ज़रा सा तवाज़ुन बिगड़े तो आप ज़रूर ज़मीन पर गिरेंगे। बस वो इमारत जिसकी सत्तर हुई वो बड़े वाज़े तौर पर अदम तवाज़ुन का शिकार हो चुकी थी, और उसमें रूसी इश्तराकी पार्टी की बदनामी का भी दखल था। मार्क्स ने जब दास कैपिटल किताब लिखी तो उसने जो फ़लसफ़ा पेश किया उस एक वो तो एक तो साइंसी फ़लसफ़ा है, एक अख़लाक़ी फ़लसफ़ा है जो इंसान की अख़लाक़ी नाकामी का फ़लसफ़ा है। उसमें उसने लिखा कि दुनिया में कोई निज़ाम जो इंसानी अख़लाक पर इन्हिसार करके कोई इक्तिसादी निज़ाम पेश करे उसने लाजिमन नाकाम होना है, क्योंकि इंसान खुदगर्ज़ जानवर है, और मज़हबी तालीम के ज़रिए या अख़लाक़ी तालीम के ज़रिए इससे ये तवक्को नहीं रखी जा सकती कि दूसरे का हक उसको अदा करे। इस फ़लसफ़े पर उसने इस इमारत की पहली ईंट रखी, इस फ़लसफ़े की पहली ईंट इस इमारत की बुनियाद के तौर पर रखी। लेकिन बहुत ज़हीन होने के बावजूद ये बात भूल गया कि दुनिया का कोई निज़ाम भी इंसानी अख़लाक के बग़ैर चल नहीं सकता। अच्छे से अच्छा निज़ाम भी हो, अगर चलने वालों के अख़लाक नाकाम हो जाएं, तो वो निज़ाम लाजमन नाकाम होगा। बस बिना उस ईंट पर रखी जिसने मिटना ही था, जिसने टुकड़े टुकड़े होना ही था, क्योंकि वो कहता है कि इंसान में अख़लाक का कोई जुज नहीं है, अख़लाक की का कोई उंसुर नहीं है, इसलिए किसी निज़ाम में इंसानी अख़लाक पर बिना नहीं रखनी चाहिए। ये जो फ़लसफ़ा था इसने कुछ अरसे तक रूसी निज़ाम को धोखे में रखा, और लेनिन ने ख़ुद अख़लाक के ख़िलाफ़ एक बड़ी ज़खीम किताब लिखी, और बोगदानोव थे गालबन वो फ़लसफ़ी जो उनके साथी कम्युनिस्ट लीडर थे जो अख़लाकियात पर ज़ोर देते थे, और लेनिन ने सख्ती से उनकी अख़लाकी तालीम की मुखालफत की और कहा कि ये कम्युनिज्म के लिए ख़ुदकशी के मुतरादिफ़ होगा, और अख़लाकियात के नतीजे में लाजिमन ख़यालात खुदा की तरफ मुंतकिल होंगे। और उसने बड़ी ज़हानत की एक बात कही, और इस लिहाज से मैं लेनिन की ज़हानत का भी मार्क्स की ज़हानत की तरह कायल हूँ, मगर आखिर इंसान थे और ज़हनत कहीं ठोकर खा जाती है। उसने कहा कि असल बात यह है कि मोरलिटी यानी अखलाकियात की बुनियाद लाजमन खुदा के तसव्वुर पर हुआ करती है, और मज़हब के बग़ैर दुनिया में कोई अखलाकी निज़ाम कायम नहीं रह सकता। इसलिए अगर तुमने अखलाक की तरफ रुख किया तो ये अखलाक तुम्हें लाजमन दोबारा मज़हब की तरफ ले जाएंगे।
और अगर खुदा का वजूद तस्लीम हो गया तो उसकी बालादस्ती तस्लीम होगी, फिर अवाम की हुकूमत का क्या सवाल रहेगा, फिर जो मालिक है वही निज़ाम बनाएगा। इसलिए इश्तराकियत के मुस्तकबिल के लिए अखलाक की बात करना एक इंतहाई ख़तरनाक गलती है, और उसने सख्ती से इस गलती को दबाने की कोशिश की। लेकिन वो भी इस बात को भूल गया कि कोई निज़ाम भी दुनिया में कायम नहीं रह सकता जब तक उसकी बुनियाद अखलाकियात पर ना हो। अगर हर इंसान खुदगर्ज हो चुका हो जैसा कि वो है, और कोई अखलाकी तालीम उसकी खुदगर्जी को तहजीब देने के लिए मौजूद ना हो, उसके हर सिमत में बढ़ने वाले नाखून बाल कतरने के लिए उसको मुतवाजन शक्ल में कायम रखने के लिए अखलाकी तालीम मौजूद ना हो, तो वो रफ्ता रफ्ता जानवर की हालत की तरफ लौटता है। और इंसान के अंदर और हर इंसान के अंदर जो जानवर मुजमिर है, क्योंकि हमारी इर्तका हैवानियत से होती हुई यहाँ तक पहुँची है, वो हैवानियत ज़्यादा नुमाया हैसियत अख्तियार करने रखती है, और इंसानियत का तसव्वुर मिटने लगता है। क्योंकि इंसानियत के मुतल्लिक आप जितना चाहें तजिया करें, इसकी बुनियाद अखलाकियात पर है। अगर अखलाकियात को मिटाएंगे तो लाजमन इंसानियत को मिटाएंगे, और ख़ुदगर्ज़ी जिससे भागने की कोशिश की जा रही थी वो चारों तरफ से रास्ता घेर लेगी। चुनांचे लेनिन के बाद रूसी लीडरशिप इसी नहज पर जारी रही, यहां तक कि चीनी इनकलाब आया। तो उसको भी बिलाखिर यह महसूस हुआ कि लेनिन ठीक कहता था, इन मानों में कि जब भी उसने अखलाकियात की तालीम पर जोर दिया, मान चीनी जहन में कन्फ्यूशस का तस्वुर उभरने लगा, और हकीकत में वो मौज़े तुम कुरान करीम से इस्तेफादा नहीं कर रहा था बल्कि कन्फ्यूशस की तालीम से इस्तेफादा कर रहा था। मैंने मुआवजे की खातिर कन्फ्यूशस की तालीम का मुतालिया किया, और उस्मान चीनी साहब ने इस मामले में मेरी बहुत मदद की, तो हमें पता चला कि मौज़े तुंग ने जहाँ जहाँ अखलाकी तालीम की बात की है वहाँ कन्फ्यूशस की तालीम कुरान की तालीम के साथ हम आहंग है। और चूंकि वो अपने वक्त के एक बहुत अजीम शान नबी थे, इसलिए खुदा की तरफ से ही नूर याफ्ता थे, लाजमन उनकी तालीम में, जैसा कि कुरान का दावा है, बुनियादी तौर पर दीगर इलाही तालीमात के साथ मुशाबहत होनी ज़रूरी थी। बहरहाल चीनी जानते थे, अगरचे गैर ना जानते हों, कि यह तालीम आ कहाँ से रही है। चुनाचे चीनी कौम में कन्फ्यूशस की तरफ रुझान बढ़ना शुरू हुआ, और बजाय इसके कि वो अपने फ़ख्र के लिए मार्क्स के ज़माने तक ठहर जाएँ, चीन की कदीमी तहजीब और कदीमी मजाहिब में जाकर अपना फ़ख्र हासिल करने लगे। चुनाचे माओज़ेदुंग की मुख्तलिफ तहरीकात का खुलासा यह है
कि कभी वो अखलाकियात पर जोर देता था और कभी वो कन्फ्यूशनिज्म के खिलाफ तहरीक चलाता था, और इस तरह वो बमुश्किल तवाजुन कायम करने में, किसी हद तक तवाजुन कायम करने में कामयाब रहा। लेकिन ताबक है, ये तो मुमकिन नहीं था कि हमेशा रहता। उसके बाद जो आने वाले थे उन्होंने अखलाकियात के मजमून को ना समझा, ना मौज़े तुंग के वो पूरी तरह वफादार थे। जो इनकलाब बाद में आया है वो दरअसल मौज़े तुंग की सोच के भी खिलाफ है, क्योंकि वो बहुत सी बातों में नाकाम रहा था और बहुत सी से उसने मजालिम भी किए थे। अमर वाक़िया ये है कि इस लंबी तरबियत के दौर में इस कौम ने जहाँ बहुत कुछ खोया है वहाँ बहुत कुछ पाया भी है। इंसानियत की इज्जत और बराबरी का तसव्वुर अगरचे पार्टी की तरफ से कुचला भी गया, लेकिन खुलम खुला नहीं, क्योंकि इसकी उनको जरूरत नहीं हो सकती थी। और अवामुन्नास में हर जगह एक दूसरे के मुकाबिल पर ऐसा फर्क नहीं रहा कि जिसके नतीजे में, जहाँ तक अवामुन्नास का ताल्लुक है, कुछ बिल्कुल ही भूखे मर रहे हों और तड़प रहे हों और कुछ बहुत ज़्यादा बेहतर ज़िंदगी में हो। इसलिए इश्तराकियत की जो बुनियाद थी वो अभी बहुत गहरी है और बहुत वसी है, और ये कहना कि ये बुनियाद टूट चुकी है ये गलत है। और जो खतरात हैं वो ये हैं कि ये बुनियाद टूट ना जाए। इसकी तरफ अब मैं अपनी आपकी तवज्जो मबजूल करनी चाहता हूँ। जहाँ तक बुनियादी इंसानी हकूक़ का ताल्लुक है, अगरचे हम मार्क्सिज्म के कायल नहीं, लेकिन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुदा तआला ने जो तालीम दी है उसमें ये बात बुनियादी तौर पर दाखिल की गई है कि हर इंसान के कुछ ऐसे हकूक हैं जो उसे हासिल होने चाहिए। उनमें एक रोटी है, अच्छा पूछें, जुबानी बता दें मुझे क्या क्या बजाय पढ़ाने को क्या कह रहे हैं, जुबानी बता दें। वीडियो तो जरूरी है, तो रिकॉर्ड करना। अगर हम 5 मिनट के लिए कोई नज़्म वगैरह पढ़ लें उस वक्त, दो मिनट हुए हुए 15 मिनट हो चुके हैं, 20 मिनट बल्कि अभी किया नहीं, शुरू भी नहीं किया, कुछ नहीं किया। क्यों नहीं किया? वो तो बंद होगा नहीं उसको, क्या आपसे इजाज़त लेनी है, उस वक्त करेंगे, वो 2-3 मिनट लेंगे जिसको वो बंद करेंगे। नहीं, वीडियो साथ ही बंद होगा, लाजमन वीडियो सब बंद हो जाएगा, बाकी करता रहेगा। फिर जानने इंतजार करते हैं, उसको नज़म कर लेते हैं। हाँ ये ठीक है, ये ठीक है, बिल्कुल ठीक। फिर नज़म कौन पढ़ेगा? आज तो मेरा ख्याल है नज़मों के रिकॉर्ड टूट जाएंगे। हाँ साबिर साहब को बुला लें। ये कहते हैं कि बाकी निज़ाम को तो इनका जो मुतबादल निज़ाम है वो संभाल लेगा, लेकिन वीडियो रिकॉर्डिंग नहीं हो सकेगी। मगर चूंकि हम वीडियो रिकॉर्डिंग ज़रूरी है, लखूखा अहमदी सारी दुनिया में इंतज़ार कर रहे हैं कि इस मौके की वीडियोज़ उनको पहुँचें और वो भी इस तरह शरीक जलसा हो सकें। इसलिए हम चंद मिनट के लिए तकरीर ख़त्म कर देंगे और इतनी देर में साबिर साहब आकर
साबिर साहब आकर आपके सब्र की आजमाइश करेंगे। ये बुनियादी हकूक बयान, इंसान के बुनियादी हकूक कायम हैं, उससे मुतल्लिक मैं गुज़श्ता कई साल से एक सिलसिला तकारीर जलसे के आखिर पर कर रहा हूँ, जिसका उन्वान था इस्लाम का अदल, एहसान और इताज़िल क़ुरबा। उसमें मैंने ये बात खूब खोल कर बयान की थी कि कुरान करीम की रूह से आदम की पहली जन्नत जो कायम की गई, उससे मुराद हम वो जन्नत नहीं लेते जो मरने के बाद नसीब होती है, बल्कि इसी दुनिया में एक जन्नत निशान मुआशरे का क़याम था, और उसके बुनियादी खतूत ये थे कि हर इंसान को रोटी का हक़ होगा, कपड़े का हक़ होगा, सर छुपाने का हक़ होगा और अच्छे पानी का हक़ होगा। ये चार बुनियादी ज़रूरियात थीं। इश्तराकियत का इनकलाब इनमें से तीन बुनियादी ज़रूरियात के नाम पर आया है, उसमें पानी का ज़िक्र नहीं मिलता, बाकी बातें वही हैं। लेकिन इस्लाम ने उसके ऊपर ये पहली ईंट रखी थी, आखिरी ईंट नहीं थी। इश्तराकियत की ये आखिरी ईंट, पहली ईंट नहीं थी। इस्लाम ने उस पर एहसान का निज़ाम तामीर किया और अदल के मुकाम को और उसके फ़लसफ़े को बहुत ज़्यादा तरक्की दी, और एहसान के ऐसे ऐसे मज़ामीन बयान किए कि उससे इंसान की इंसानियत चमकती है और बहीमियत दबती है और तहज़ीब अख़लाक़ होती है। और फिर इताए ज़ुल्क़ुरबा के मज़मून बयान करके इस मज़मून को मेराज तक पहुँचा दिया। मेरा ये प्रोग्राम था कि आखिर पर रूस के इक्तसादी या इश्तराकियत के इक्तसादी निज़ाम का मगरबी दुनिया के इक्तसादी निज़ाम से मुकाबला करके और इस्लाम को उसके बीच में दिखाते हुए बताऊं कि कहाँ इस्लाम इश्तराकी निज़ाम के साथ का मुअय्यद है, कहाँ इस्लाम इश्तराकी निज़ाम का मुखालिफ है, कहाँ मगरबी निज़ाम का मुअय्यद है और कहाँ उनके मुखालिफ है। इसलिए उम्मतन वस्तन बन जाता है, और इसीलिए आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर को ला शर्कियतम वला गर्बिया करार दिया गया कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम का नूर, और वो नूर जो आसमान से आप पर उतारा गया, उसकी हैसियत ऐसी है कि वो ना मशरिक़ का है ना मगरिब का है, बल्कि सब दुनिया का सांझा है। बस इसी बिना पर इस्लाम का इक्तसादी निज़ाम मशरिक और मगरिब में तफरीक नहीं करता, बल्कि इम्तिजाज की कोशिश करता है, और अच्छे पहलू दोनों के इसमें मौजूद हैं, और अच्छे पहलुओं में मज़ीद जिला पैदा की गई। बहरहाल वो हिस्सा मज़मून का मैं पहले तफसील से मुतअद्दिद जलसों में कई कई घंटों की तकारीर में बयान कर चुका हूँ, उसको तो लाजमन नहीं दोहराऊँगा, सिर्फ इशारतन बता रहा हूँ कि ये जो आखिरी हिस्सा है ये खुदा ताला की तकदीर ने ऐसे मौके पर रख दिया जबकि ये इनकलाबात जिनके मुतलिक मैंने कहना था कि होंगे, और मुझसे पहले हज़रत मुस्लिम मऊद खुलम खुला कह चुके थे कि होंगे, वो रूनुमा हो चुके हैं। लेकिन इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं कि मगरबी निज़ाम इक्तसादियात और या निज़ाम हुकूमत फतह याब हुआ है। उनके अंदर रखने हैं, उनके अंदर कमज़ोरियाँ हैं, और वो निज़ाम ख़ुद डोल रहा है, और कई पहलुओं से उस चट्टान के किनारे तक पहुंचा है जिससे गिरने के बाद तबाही हुआ करती है। और ये निज़ाम सिर्फ अंदरूनी तौर पर ही ख़तरात नहीं रखता, बल्कि बैरूनी दुनिया के लिए मज़ीद ख़तरा बनता चला जा रहा है। इस निज़ाम की बुनियाद इज्तमाईयत से हटकर इनफरादियत पर इतनी ज़्यादा हो गई, और इज्तमाईयत पर वहाँ ज़ोर दिया गया जहाँ एक कौम की इज्तमाईयत को अहमियत है और दूसरी कौम की इज्तमाईयत को कोई भी अहमियत नहीं। इसलिए खुदगर्ज़ी के नतीजे में ये निज़ाम एक बहुत ही ख़तरनाक मरहले तक पहुँच चुका है, उसकी तफासील में भी जाने का यहाँ वक्त नहीं। मैं मुख्तसरन सिर्फ आपको ये बताना चाहता हूँ कि इस निज़ाम के नतीजे में तमाम मगरबी दुनिया में बेचैनी और बदमनी है।
अमेरिका में इनफरादियत पर इतना जोर दिया गया कि मुजरिमों को पनाह कानून पनाह देता है और मासूमों से पनाह हटाता है, और किसी को मुजरिम साबित करने के लिए इखलाकियात के नाम पर इतनी सख्ती की जाती है कानूनी तौर पर कि मासूम के लिए ज़िंदगी अजाब बन गई है। फिर रहम के नाम पर जो कैपिटल पनिशमेंट को मिटाया गया है, और ये कहा जाता है कि इस्लाम ने बड़ी जालमाना सजा के कवानीन रखे हैं, ये भी इस सोसाइटी पर बुरे रंग में असरअंदाज हो रहा है और नहायत ख़तरनाक रंग में, क्योंकि जहां मौत की सज़ा हटा ली जाए वहां दरअसल मुजरिमों से मौत की सज़ा हटाई जाती है और मासूमों पर मौत की सज़ा वारद की जाती है, क्योंकि कत्ल की हौसला अफजाई होती है। और जब मुजरिम को ये यकीन हो जाए कि वो ज़िंदा बहर हाल रहेगा और फिर बाद में लड़ के और या कुछ अरसा सख्ती के दिन काट कर वो वापस मुआशरे की तरफ लौट सकेगा, तो उसका हाथ कत्ल से फिर रुकता नहीं है, और लाजमन ऐसी सोसाइटी में ज़्यादा कत्ल और फिर मजीद भयानक कत्ल होने शुरू हो जाते हैं। तो तवाज़ुन का फुकदान सबसे बड़ा गुनाह है जो मगरबी दुनिया में भी मौजूद है और मशरक़ी दुनिया में भी मौजूद है, और मगरबी निज़ाम भी अदम तवाज़ुन का शिकार है। क़ानून कुदरत लाजमन जीता करता है। कोई दुनिया का दानिशवर अगर क़ानून कुदरत के खिलाफ निज़ाम को तकवीत देने की कोशिश करता है तो लाजमन आखिर उसने हजीमत उठानी है, उसकी शिकस्त मुकद्दर है। बस ये ख्याल कर लेना कि मगरबी निज़ाम कामयाब हुआ और मशरक़ी निज़ाम नाकाम हुआ, ये दुरुस्त नहीं। मगरबी निज़ाम बाज़ पहलुओं से नाकाम हो चुका है और उसकी नाकामी मुआशरे का नासूर बनी हुई है। दिन ब दिन बेचैनी बढ़ती चली जा रही है, दिन ब दिन जुर्म ज़्यादा परपुरज़े निकाल रहा है, दिन ब दिन मज़ीद की तलब सोसाइटी को बेचैन कर रही है। दिन ब दिन जो तसव्वुर नशे या बदमस्ती का तसव्वुर था उसने अब एक हिजानी कैफियत इख्तियार कर ली है। पहले तो नशे की लगन या नशे की तमन्ना शराब से पूरी हुआ करती थी। शराब जोश भी दिलाती है और पहलुओं से गम को तस्कीन भी बख्शती है, जुर्म में इजाफा भी करती है, लेकिन शराब को इक्तिसादी लिहाज से इन मुल्कों के साथ एक ऐसी नस्बत कायम हो चुकी थी कि शराब की तलब जराइम में जराइम को अंगेख करने का बराह रास्त मुजिब ने बनी। शराब पीकर जराइम तो होते रहे लेकिन शराब हासिल करने की खातिर जराइम की तारीख यहाँ नहीं मिलती। लेकिन अब जो ड्रग्स का निज़ाम शुरू हुआ है उसने इंसानी नशे के तसव्वुरात की कैफियत ही बदल दी है, एक इनकलाब आ गया है। और मगरबी दुनिया का नौजवान अब शराब पर राजी नहीं है, उसे कुछ चीज़ों को भुलाने के लिए और कुल्लियतन अपने जहन से मिटा देने के लिए एक ऐसी कैफियत दरकार है जिसको ड्रग के सिवा कोई चीज़ पूरा नहीं करती। और ड्रग्स में भी नई नई किस्म की ड्रग्स ईजाद हो रही हैं। ड्रग्स की तलब एक ऐसी खौफनाक तलब है कि अगर ये पूरी ना हो तो इंसान हर जुर्म पर आमादा हो जाता है, और ऐसा निज़ाम ड्रग्स को सपोर्ट करता है जो दिन ब दिन ज़्यादा कवी होता चला जाता है, यहाँ तक कि बड़ी बड़ी हुकूमतों को भी बेबस करके रख देता है। अमेरिका ने हाल ही में इस निज़ाम के खिलाफ बहुत देर के बाद एक मुहिम शुरू की है, लेकिन जहां सोसाइटी का एक बड़ा हिस्सा ड्रग्स का शिकार बन चुका हो वहां इस मुहिम के ज़्यादा देर तक नतीजे पैदा नहीं हो सकते। कुछ अरसे के बाद आप देखेंगे कि इसी मुहिम के खिलाफ एक आवाज़ अमेरिका से उठेगी और इंसानी आज़ादी के नाम पर फिर मुजरिमों की हमायत शुरू हो जाएगी, और हुकूमतों को ख़तरा होगा कि अगर इन्होंने ज़्यादा सख्त इकदाम किए तो हुकूमतें गैर हरदिल अज़ीज़ होनी शुरू हो जाएंगी और लोग कहेंगे ये ज़ालिमाना हुकूमतें हैं, ये डिक्टेटरों वाले तरीके इख्तियार कर रहे हैं, इसलिए ड्रग एडिक्ट्स को और ड्रग का माफिया चलाने वालों के भी कुछ हकूक हैं जो उनको मिलने चाहिए। तो बहरहाल ये सूरत हाल बहुत ख़तरनाक है, मगर
इसका नतीजा ये निकलता है कि सोसाइटी दिन ब दिन मजीद की तलब में मुबतला होकर एक ऐसी दौड़ में यानी अंधाधुंध मुबतला हो जाती है जिसका कोई किनारा नहीं है। इसी दौरान मगरबी दुनिया में चूंकि अखलाकियात मिटना शुरू हुई और इनफरादी आज़ादी ने इनके अखलाकी ढांचे को भी तबाह कर दिया, इसलिए एक ऐसी तहजीब उभरी है जिसको बज़ाहिर ये ईसाई तहजीब कहते हैं, लेकिन खुदा गवाह है कि ईसाइत से उसका दूर का भी ताल्लुक नहीं। ईसाइत एक खुदा का पैदा करदा पाकीज़ा मज़हब था जो तहजीब अखलाक करता था, जिसके नतीजे में कुर्बानी का जज्बा उभरता था, हक तलफी का नहीं बल्कि हक छोड़ने का जज्बा उभरता था। इस तहजीब की जान हक तलफ करना बन गई है और हक अदा करना नहीं है। हक मांगने के लिए भी गलियों में आना पड़ता है और दिन ब दिन सियासतदान कम हसास होता चला जा रहा है। जहां मजबूर करके उससे हक लिए जाए वो देगा, वरना वो आराम से बैठा रहेगा। इसके नतीजे में और ये जो दूसरे हालात मैंने बयान किए हैं, इसके नतीजे में खुदगर्जी बढ़ रही है और इनफरादी सतह पर जब खुदगर्जी बढ़ती है तो लाजमन कौमी सतह पर भी बढ़ती है। अब सूरत हाल ये है कि बाज़ किस्म की अय्याशियों को एक प्लेटफॉर्म मुहैया करना मजबूत इक्तसादियात को चाहता है और दिन ब दिन इक्तसादियात का रुख इन अय्याशियों को सहारा देने की तरफ मुड़ता चला जाता है। जिस तरह मशरिकी दुनिया में इक्तसादियात का रुख फौजों और पुलिस को सहारा मुहैया कर रहा है और इजादें करता चला जा रहा है, हॉलीवुड हो या बेवरली हिल्स हो या दुनिया के और ऐसे मुकामात जहां नई नई अय्याशी की इजादात होती हैं, या मशीनी लिहाज से जापान हो या जर्मनी या और तरक्की याफ्ता ममालिक जो उन अय्याशियों को नहायत ही उम्दा सूरत में महफूज करके लोगों के सामने पेश करने में मुमिद बनते हैं, इंसानी कमाई का जो यूरोप में है या मगरबी दुनिया के दूसरे ममालिक में है बड़ा हिस्सा इंसान की उस तलब को कायम और ज़िंदा रखने पर खर्च हो रहा है जो उसकी बुनियादी इंसानी तलब नहीं है, बल्कि एक बड़े बड़े अमीर माफिया हैं जो इस तलब को ना सिर्फ ज़िंदा रख रहे हैं बल्कि बढ़ा रहे हैं और नई नई इजादात कर रहे हैं। ये जो प्रोनोग्राफी का रुझान है और मासूम बच्चों पर जुल्म करने का रुझान है, ये भी इसी जिन्स की एक बीमारी है और एक शोबा है इस बीमारी का। चुनाचे इतने महज़ब ममालिक में जहाँ रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इंसान को इज़्ज़त नफ्स के तहफ़्फ़ुज़ का एहसास होना चाहिए, वहाँ से रफ्ता रफ्ता इज़्ज़त नफ्स मिटती चली जा रही है। मुझे याद है मैं इंग्लिस्तान में आज से तकरीबन 34 साल पहले आया था, 34-35 साल पहले। उस वक्त का इंग्लिस्तान एक बिल्कुल मुख्तलिफ मुल्क था, उस वक्त की पुलिस बिल्कुल मुख्तलिफ पुलिस थी, वहाँ इंसानी कदरों की ऐसी इज्जत की जाती थी और ऐसी इनफरादी मलकियत का ऐसा तहफ़्फ़ुज़ था कि किसी के वहमो गुमान में भी नहीं आ सकता था कि रात के 1 या 2 बजे वो पिकाडिली सर्कस या किसी और इलाके में फिर रहा हो और अचानक उस पर हमला हो, उसका हाथ काटा जाए या ज़ख्मी करके उससे चीज़ें छीन कर लोग भाग जाएं। ये बीमारी अब इंग्लिस्तान की हर गली में मौजूद है। उस ज़माने में मुझे याद नहीं कि अपने 2.5 साल क़याम के दौरान मैंने एक भी वाक़ा ऐसा पढ़ा हो कि मासूम बच्चों को अपनी बहीमाना शहवत रानी का निशाना बनाया गया हो और ये बात आम हो जाए। मेरे वहमो गुमान में भी उस ज़माने में अंग्रेज़ कौम के मुतल्लिक ये बात नहीं आ सकती थी कि दूसरे बच्चों पर जुल्म तो क्या करेंगे, अपने यानी माँ बाप अपने बच्चों पर जुल्म करें और उनको अपनी बहीमियत का निशाना बनाएं। मगर अब ये रोज़मर्रा की बातें बनती चली जा रही हैं। बस तलब की जो आग भड़की है उसकी प्यास बुझाने के लिए जो पानी है वो तलब की आग को और भड़काता चला जा रहा है। ऐसी सूरत में
ये ऐसे मुल्कों का इक्तसादी निज़ाम लाजिमन खुद गर्ज होगा और इक्तसादी तकाजों को पूरा करने के लिए मजीद गरीब मुल्कों की एक्सप्लॉयटेशन लाजमी है। वो हुकूमतें जो एक्सप्लॉयटेशन करने से अखलाकियात की बिना पर बाज रहें वो लाजमन खुदकुशी करने वाली बनेंगी, क्योंकि अवामुन्नास की तलब को तो वो पूरा कर नहीं सकती, उनकी अखलाकी तालीम का कोई निज़ाम नहीं है, उनकी बीमारियों का कोई तजिया नहीं है, और मजीद देकर जब तक वो देकर उनकी प्यास बुझाने की कोशिश न करें वो हर्ज़ लजीज़ नहीं रह सकती। और फिर ये कैसे हो सकता है कि अफ्रीका से या एशिया से तिजारती मरासिम के वक्त वो ये सोचें और ये तदबीरें करें कि हमारे ये गरीब इंसान भाई पहले से बेहतर हालत में हो जाएं। चुनांचे जो भी रवाबित तिजारती हैं या दीगर इक्तसादी रवाबित हैं या सनतकारी के रवाबित हैं, उनका एक ही रुख है, यानी गरीब मुल्कों से दौलत को लाजमन अमीर मुल्कों की तरफ मुंतकिल होना है। और जिस तरह कैपिटलिज्म इनफरादी तौर पर मैग्नेट बना दिया करता है और बहुत अमीर शख्स को कैपिटलिज्म की पैदावार हो मैग्नेट कहा जाता है, यानी फिर वो ऐसे मुकाम तक पहुंच जाता है कि दौलत ने लाजमन उस तरफ आना ही आना है। तुलसीदास का एक हिंदी का शेर है कि माया को माया मिले लाम हाथ, तुलसीदास गरीब की कोई ना पूछे बात। बिल्कुल वही मजमून है जो आज मरकजी मगरबी दुनिया में माया का दौलत और कैपिटल का ऐसा इर्तिकाज हो चुका है कि कानून कुदरत के तौर पर अब दौलत ने इस तरफ आना ही आना है। और तुलसीदास खा पंजाब का हो या कराची या सिंध का या अफ्रीका का हो या मशरकी दुनिया का, उस तुलसीदास की बात अब नहीं पूछी जाएगी। और ये लोग मजबूर हो रहे हैं। इस सूरत हाल में इन इनकलाबात का जायजा लें कि वहां क्या हो रहा है। जर्मनी के दो हिस्से कर दिए गए, तकरीबन एक तिहाई जर्मनी जर्मनी की मेन लैंड से अलग करके उसे मशरकी जर्मनी का नाम दिया गया और इख्तिसादी तौर पर वो रूसी तसल्लुत के नीचे आ गया। हाल ही में दीवारें बर्लिन टूटी है और दीवारें बर्लिन टूटने के साथ ही एक नया कौमों दो बटी हुई कौमों एक कौम बटी हुई कौम के दोबारा मिलने का सिलसिला इस तेज़ी से शुरू हुआ है कि कोई मगरबी मुफक्किर इसका तसव्वुर भी नहीं कर सकता था। इसके नतीजे में जहां बाज मगरबी रहनुमाओं ने खुशियों के शादियाने बजाए और कहा कि देखो हम हो गए इस तरह की टूट गई, वहां बाज दानिश्वरों ने खतरात भी महसूस किए। चुनाचे मिसिस थैचर ने कभी भी खुली खुशी का इजहार नहीं किया, बल्कि जहाँ तक मैं उनके बयानात पढ़ता रहा हूँ वो अंदर से सख्त फिक्रमंद मालूम होती हैं और वो समझती हैं कि कुछ ऐसी बातें होने वाली हैं जिन पर हमारा इख्तियार नहीं रहेगा और बाज़ खतरात ऐसे पैदा होंगे जिनको फिर हम काबू में नहीं ला सकेंगे। उनमें से बाज़ खतरात को जो मगरबी दुनिया महसूस करती है, मुमकिन है बढ़ा चढ़ा कर बयान किया गया हो और उनका ताल्लुक बदज़नी से हो। मसलन जर्मन कौम के मुतालिक जो खदशात का इजहार दबी जुबान से अंदर किया जाता है और अगर कोई वजीर उन खदशात का खुलम खुला ऐलान कर दे तो उसे इस्तीफा देना पड़ता है। वो ख्यालात बहरहाल हैं जो कौम के दिमाग में पनप रहे हैं, इससे तो इनकार ही नहीं, और उनका एक हिस्सा बदज़नी से ताल्लुक रखता है। मगरबी दुनिया में बाज़ ममालिक ये समझते हैं, यानी यूरोप में, कि जर्मनियों के आपस में इकट्ठे हो जाने से जर्मन इक्तसादियात को इतनी बड़ी ताकत मिल जाएगी, और चूंकि वो ये राज खूब समझते हैं कि इक्तसादी ताकत ही दरअसल फौजी ताकत हुआ करती है और फौजी ताकत की बुनियाद बना करती है, इसलिए उनको खतरा है कि दो पिछली जंग अजीम के मुहर्रिकात दोबारा ना पैदा हो जाएं और फिर जर्मन कौम कहीं दुनिया के लिए मुसीबत ना बन जाए। ये खतरात हैं जिनको मगरबी दुनिया के बहुत से ज़की सियासतदान महसूस कर रहे हैं।
और बयान करें ना करें उनके बयानात की तह में ये बातें महसूस की जा सकती हैं। लेकिन अमरे वाक़या ये है कि यहाँ भी जमात अहमदिया को उनकी रहनुमाई की ज़रूरत है, जमात अहमदिया की रहनुमाई की ज़रूरत है। जर्मनी से तमाम दुनिया को कभी कोई ख़तरा नहीं होगा अगर जर्मन कौम से इज़्ज़त और एहतराम का सलूक किया जाए और इसके हकूक़ इसको दिए जाएं। अगर ख़तरात की पेशबंदी के सिलसिले में कुछ नाजायज़ इत्तेहाद हुए और इस कौम पर पाबंदियां आयद करने की कोशिश की गई और इस कौम ने महसूस किया कि हमसे अदम एतमाद का सलूक किया जा रहा है, तो लाजमन इस कौम में वही रुझानात दोबारा सर निकालना शुरू कर देंगे जिनको नाटसी रुझानात कहा जाता है। इसलिए यहाँ भी ज़रूरत है अखलाक की और मजहबी अखलाक की, दिल जीतने की ज़रूरत है, दिल दबाने की ज़रूरत नहीं है। मेरा तजर्बा जर्मन कौम से वास्ता पढ़ने के दौरान ये है कि इस कौम को खुदा ताला ने बाज़ गैर मामूली खूबियों से मुरस्सा फरमाया है। ये गैर मामूली मेहनती कौम है, ज़हीन है लेकिन मुतवाज़न दर्जे के ज़हीन, मेहनती बहुत हैं, डिसिप्लिन की आदत है, कौम की खातिर कुर्बानी का जज्बा पाया जाता है और बज़ाहिर सख्त हैं लेकिन दिल नरम हैं। जर्मन कौम को दुनिया के सामने एक सख्त दिल कौम के तौर पर पेश किया गया, लेकिन अमरे वाकया यह है कि नाटसी दुनिया में जो कुछ हुआ वो जर्मन कौम की सख्त दिली के नतीजे में नहीं, एक ऐसे टोटलिटेरियन निज़ाम के गालिब आ जाने के नतीजे में था जिसकी बागडोर बाज़ सख्त दिलों के हाथ में थी। जर्मन कौम बहसियत मजमूई ना उस वक्त सख्त दिल थी ना आज सख्त दिल है, और इनसे हुस्न सलूक के नतीजे में फौरन इनका बैरूनी खौल टूट जाता है और अंदर से साफ दिल निकलते हैं। दूसरे यूरोप में सबसे ज़्यादा सादा दिल कौम है और इसमें अपनी बड़ाई के गलत तसव्वुरात नहीं हैं, बिल्कुल इस बात के बरक्स कि कहा जाता है कि जर्मन कौम को के अंदर एरियन बड़ाई के तसव्वुरात हैं। जर्मन कौम के अंदर खुददारी ज़रूर है, अगर इनके साथ हुस्न सलूक करें तो ये झुक कर मिलने वाले लोग हैं, मोहब्बत का जवाब मोहब्बत से देने वाले हैं। इसलिए अब जबकि दो जर्मनी इकट्ठे हो रहे हैं, यूरोप के लिए पहले से बहुत बढ़कर ज़रूरी है कि अपने गुज़श्ता सलूक को ना दोहराए और जर्मन कौम पर अदम एतमाद का इजहार ना करे, जर्मन कौम पर नाजायज़ पाबंदियाँ लगाने की कोशिश ना करे बल्कि इनको अपनाए और जो कुदरती रहनुमाई की सलाहियतें खुदा ने इनको बख्शी हैं उनसे मिलकर इस्तेफादा करें, बजाय इसके कि इनके अंदर फिर रफ्ता इंतकामी जज्बात को बेदार करने में मुमिद बन जाए। अब इस हिस्से का इस पहलू का अगला कदम ये है, यानी जो रूस में होने वाले इनकलाबात के नतीजे में ये है कि मगरबी जर्मनी के मशरकी जर्मनी के इत्तेहाद के नतीजे में फ़िलहाल चंद सालों तक जर्मनी इक्तसादी तौर पर गिरेगा क्योंकि अपने भाइयों का बोझ उठाने के लिए उसकी बहुत सी दौलत खर्च होगी और उन काबिल भाइयों को इक्तसादी ढांचे में बहाल करने के लिए और पैदावार में बराबर का शरीक करने के लिए अभी बहुत मेहनत की ज़रूरत है, क्योंकि इश्तराकी दौर ने जो 28 साल तक रहा है जर्मन कौम की सलाहियतों को बहुत हद तक ज़ाया किया और मगरबी जर्मनी उनके मुकाबले पर बहुत ज़्यादा एक ताकतवर बनकर उभरा है। लेकिन जब ये दरमियानी अरसा पूरा हो जाएगा तो वहाँ चूँकि बहुत मेहनती लोग मौजूद हैं और बहुत कम मुआवजे पर मेहनत करने के आदी बने हुए हैं, इसलिए जर्मन कौम को अपने भाइयों में से ऐसी लेबर मुहैया होगी जो इनकी इक्तसादियात को कहीं से कहीं पहुंचा देगी। उनमें टेक्निकली यानी सनती लिहाज से और साइंसी लिहाज से बड़े बड़े काबिल लोग मौजूद हैं और उन्होंने जब मिलकर अपने भाइयों के साथ अपनी सनत को फ़रूग देने की कोशिश की
तो एक बहुत ही बड़ा अजीम इक्तसादी मुल्क इससे उभरेगा जो मौजूदा जर्मनी की बुलंदी को भी नीचा दिखाने लगेगा। दूसरी बात ये लाजमी है कि मशरिकी यूरोप के बाकी ममालिक का निस्बतन इस यूनाइटेड जर्मनी की तरफ ज़्यादा रुझान होगा। वो उनके हमसाया भी हैं, बाज़ कौमों के साथ ज़ुबान की शराकत भी मौजूद है और इश्तराकी निज़ाम में इकट्ठे रहने की वजह से एक दूसरे के साथ भाईचारे का एहसास भी मौजूद है। इसलिए जर्मन कौम ग्रेविटेट करेगी, यानी मशरिकी यूरोप के ममालिक जब आज़ादी पाएंगे जैसा कि पा रहे हैं और आगे कदम बढ़ाएंगे तो वो सबसे ज़्यादा जर्मनी के मोहताज होंगे कि वो उनकी भी सरपरस्ती करे और तबन और फितरतन जर्मनी की तरफ आने की कोशिश करेंगे। सिवाय इसके कि अमरीका कोई गैर मामूली इक्तसादी मंसूबा बनाए और इन मशरिकी यूरोप वालों को बराह रास्त अपने से मुतल्लक करने के लिए कोई कोशिश करे। किस हद तक अमेरिका इस वक्त इस बात का अहल है ये एक अलग मसला है, लेकिन बराह सरे दस्त जहाँ तक मैंने मुतालिया किया है अमेरिका की इक्तसादियात इस वक्त खुद एक हद तक बहरान का शिकार हो रही हैं और यूरोप की बढ़ते हुए इक्तसादी चैलेंज के नतीजे में बहुत सी मंडियां अमेरिका के हाथ से निकलने वाली हैं। ये नया जर्मनी जो मनसा शहूद पर उधर उभरेगा इसने लाजमन बहुत सी मंडियों पर कब्जा करना है और जापान के मुकाबले पर पहले से ज़्यादा इक्तसादी मुकाबले की अहलियत रख कर उभरेगा। इधर ये वाकयात हो रहे हैं, उधर यूरोप इकट्ठा हो रहा है, यानी मगरबी यूरोप, और मशरक़ी यूरोप उसका हिस्सा नहीं होगा जबकि जर्मनी को की टांगें दो तरफ होंगी। एक मगरबी यूरोप से पूरी तरह इस्तेफादे का हक, बल्कि अव्वलीन हक उसे हासिल है और हासिल रहेगा, और दूसरे मशरक़ी यूरोप के की कौमों से ताल्लुकात बढ़ाने और उनका सरपरस्त बनने का एक एजाज़ जर्मनी को नसीब होगा। इसके नतीजे में सवाल ये पैदा होता है कि उनकी हालत कैसे सुधरेगी। इक्तसादियात एक ऐसा मजमून है जिसका मईशत से, इसका सियासत से भी ताल्लुक़ है, मज़हब से भी ताल्लुक़ है, अखलाकियात से भी ताल्लुक़ है, और इसलिए मैं इसको समझा रहा हूँ क्योंकि आखिर पर जो मैंने बात आपके सामने रखनी है इन बातों को समझे बगैर आप उसको समझ नहीं सकेंगे। ये जो नई इक्तसादी बहाली मशरिकी यूरोप की होनी है इसका टैक्स गरीब कौमों से वसूल होगा। कुछ किसी हद तक तो अंदरूनी इक्तसादी बहाली हुआ करती है, लेकिन बिल आखिर गैर कौमों की मंडियों की तलाश बढ़ जाया करती है और जब तक गैर कौमों से दौलत आए ना कौम की मजमूई दौलत में इजाफा नहीं होता। एक तो ये खतरा है, इसलिए पहले इससे जो मशरिकी ममालिक निस्बतन ज़्यादा आसान आज़ादी का सांस लिया करते थे मुझे अब डर है कि उसमें फ़र्क पड़ जाएगा। कुछ इस वजह से जो मैंने इक्तसादी मुहरिकात बताए हैं, कुछ सियासी अमल में तब्दीली की वजह से मशरिकी दुनिया के लिए बहुत से खतरात पैदा होने वाले हैं। पहले रूस और अमेरिका की रकाबत की वजह से बाज़ दरमियानी कौमें थीं जिनके नखरे रूस भी बर्दाश्त करता था और अमेरिका भी बर्दाश्त करता था। अब उन दरमियानी कौमों के नखरे बर्दाश्त करने की ज़रूरत बाकी नहीं रही क्योंकि रूस ने भी बड़ी तेज़ी, जैसा कि नज़र आ रहा है, एक निस्बतन मुख्तलिफ इक्तसादी निज़ाम को अपनाना है जिसमें बैरूनी मंडियों की तलाश शामिल होगी। अब एक बहुत बड़ी दुनिया है जो इश्तराकी दुनिया है, इसका इक्तसादी लिहाज से बहाली हासिल करना और तकवियत हासिल करना दूर दूर तक जलजले पैदा करेगा और दुनिया के नक्शे बदलेंगे और दुनिया की दोस्तियों और एतमाद की नई शक्लें जाहिर होंगी। ऐसी सूरत में अगर साथ वो झूठी और शैतानी तलब बढ़नी शुरू हो जाए जिसका मैं पहले जिक्र कर चुका हूँ, जिसकी इस्लामी तालीम शदीद मुखालिफ है, और लज्जत तलबी
को ना सिर्फ जायज समझा जाए बल्कि इंसान के बुनियादी हकूक में दाखिल समझा जाए, और हुकूमतें लज्जत तलबी की हिफाजत करती हों और इसको इसकी सरपरस्ती करती हों, और हुकूमतों पर वो माफिया काबिल हों जिनका जिनकी सरमायाकारी वक्फ है नई नई लज्जतें दुनिया को अता करने पर और उसके नतीजे में अपने कारोबार को बढ़ाने पर, तो लाजिमन जो इस वक्त लज्जत के हसूल की दौड़ मगरबी दुनिया में हो रही है वो मशरकी दुनिया में भी दाखिल होने वाली है। ये एक सबसे बड़ा ख़तरा है जो मैं महसूस कर रहा हूँ, और उसकी वजह यह है कि इस इनकलाब में ये चमक दमक की ज़िंदगी भी बहुत बड़ा मुहर्रिक बनी है। टेलीविजन के आम होने की वजह से आलमी रसल व रसाइल के निज़ाम की अंदर इनकलाबी तब्दीलियाँ पैदा होने की वजह से वो मशरक़ी यूरोप जो पहले बाहर की दुनिया से अमलन कट रहा था और कटता चला जा रहा था, वो इन रसल व रसाइल के रवाबित की वजह से उस दुनिया के हालात में पर झांकने का अहल हो गया, और रोज़ बरोज़ रेडियो और टेलीविजन के ज़रिए नई नई किस्म के गाने, नई नई किस्म की लतें और नई नई किस्म के ऐसे चमकीले प्रोग्राम उन तक पहुंचने लगे कि उनका एहसास महरूमी बढ़ना शुरू हुआ। इश्तराकियत पैदावार थी एहसास महरूमी की, और इश्तराकियत की इमारत मुनज़िम करने में भी एहसास महरूमी ने बहुत बड़ा किरदार अदा किया है। बदकिस्मती से ये एहसास महरूमी कि हमें तो ऐसी लज्जतें हासिल नहीं, हमें तो ऐसा आला दर्जा के टेलीविज़न हासिल नहीं, ऐसे सोफ़ा सेट हासिल नहीं, ऐसी शराबें हासिल नहीं, ऐसी बदमस्ती की चीज़ें हासिल नहीं, ये एहसास महरूमी एक ऐसी नस्ल को शिद्दत से पैदा हुआ है जिसकी अखलाकी बुनियादें टल चुकी थी, और कोई मज़हब और कोई अखलाकी फ़लसफ़ा हयात उनको अखलाकी तालीम देने के लिए मौजूद नहीं रहा था, और वो एक खाली तख्ती में तब्दील हो चुके थे जिस पर लिखी हुई इबारतें मिटा दी गई हों और अब जो चाहे कोई नई बातें लिख दे। बदनसीबी ये है कि इस वक्त मगरबी ताकतें इस इनकलाब को तकवीत देने की खातिर और ये यकीनी बनाने की खातिर कि इश्तराकी दुनिया के नौजवान फिर कभी दोबारा इश्तराकियत की तरफ ना लौट सकें, उनको ये लज्जतें मुहैया करने में मुमिद बन रहे हैं, और इस लज्जत याबी के हसूल की तमन्ना बेदार करने के लिए बाकायदा मंसूबे बनाए जा रहे हैं। इसलिए मगरिब से जो चीज़ वहाँ पहुँच रही है वो सिर्फ इनफरादी आज़ादी की रौ नहीं है बल्कि सब कुछ कर गुजरने की इंसानी आज़ादी की रौ भी वहाँ दाखिल हो रही है, और ये तसव्वुर बेदार हो रहा है कि हम आज़ाद हैं, हम जो चाहें करें, कोई परवाह नहीं, खा किसी के का खून लेकर हमारे खून में तमवुज पैदा हो तब भी कोई फिक्र की बात नहीं है। लज्जत हासिल करनी है और मगरिब का इसमें मुकाबला करना है। ये जो खौफनाक मगरबी माशरा है जिसका जैसे मैंने बयान किया है ईसाइत के साथ दूर का भी ताल्लुक नहीं, ये जहर की तरह उस मशरकी यूरोप पर असरअंदाज होगा जिसका जिस्म इस जहर को कबूल करने के लिए तैयार बैठा है, और उसके दिफा के लिए दिफाई निज़ाम मुतहर्रिक नहीं हुआ। मगरबी दुनिया में अगरचे ये बुराइयां बहुत बढ़ चुकी हैं लेकिन एक कानून फितरत है जो उनकी किसी हद तक हिफाजत कर रहा है। इन बुराइयों के साथ साथ आज़ादी का ये फ़ायदा इनको पहुंचा कि इन बुराइयों के ख़िलाफ़ तबी और फितरी रद्द अमल भी इन कौमों में पैदा हो रहे हैं, और ये फिक्र पैदा हो रही है कि किसी तरह हम इन खतरात से निजात हासिल करें। इनके दानिश्वर इनके सियासतदान अब ये बातें करने लगे हैं, लेकिन जब एक शख्स का जिस्म दिफा का आदि ना हो और उसको मसनूई तौर पर हिफाजत में रखा गया हो, जब उसको बैक्टीरिया के सामने खोला जाता है तो वो बहुत ज़्यादा तेज़ी के साथ उन जरासीम का शिकार मसनूई तौर पर हिफाजत में रखा गया हो
जब उसको बैक्टीरिया के सामने खोला जाता है तो वो बहुत ज़्यादा तेज़ी के साथ उन जरासीम का शिकार बनता है, बनिस्बत ऐसा जिस्म, ऐसे जिस्म के जो इन बातों का आदि हो चुका हो। चुनाचे आप देखें कि हमारे मुल्क में गुर्बत की वजह से और बदहाली की वजह से बहुत सी, और खुराक की खास खुराक किस्म की खुराक की वजह से जो मिर्चें वगैरह उसमें पाई जाती हैं, अंतरियों की बीमारियां पाई जाती हैं। और अंतरियों पेचिश एक रोज़मर्रा की बात है, किसी को पेचिश हो जाए उसको परवाही कोई नहीं होती। बहुत सारे ख़ानदान ऐसे हैं मुझसे इलाज करवाते रहे हैं जिनके अंदर तकरीबन हर फर्द बशर फर्द ख़ानदान को क्रॉनिक पेचिश थी और उसके साथ वो रहना सीख गए, सुलह कर बैठे हैं। लेकिन मगरबी दुनिया का आदमी जिसकी अंतरियां मजबूत हैं क्योंकि उसकी हिफाजत की जाती है, वो अगर पेचिश का शिकार हो जाए तो अक्सर वो पेचिश जानलेवा हो जाती है, क्योंकि उसके मुकाबले पर इंसान उसके जिस्म का दिफाई निज़ाम मुतहरक नहीं हुआ। ये वो लोग हैं जिनके खिलाफ उन बदियों का दिफाई निज़ाम मुतहरक नहीं है, बल्कि उसको इल्म ही नहीं है कि ये क्या चीज़ है। जो बदियां यहाँ रोज़मर्रा के तौर पर जड़ पकड़ चुकी हैं, आगे बढ़ेंगी तो मोलिक भी होंगी, लेकिन अभी तक हलाकत के आखिरी हलाकत के दर्जे तक नहीं पहुँची, वो इन कौमों को बड़ी तेज़ी के साथ गर्क करेंगी। इक्तसादियात कमज़ोर हो तो फिर अय्याशी तो हर हालत में बुरी है, लेकिन कमज़ोर इक्तसादियात पर अय्याशी एक बहुत बड़ा जुर्म बन जाया करती है। यही वजह है कि मैं हमेशा अफ्रीका के दौरे पर उन ममालिक को ये कैद समझाने की कोशिश करता रहा हूँ कि भाई खुदा का नाम लो, होश करो, तुमने मगरिब से एक आला तर्ज का दिलचस्प तर्ज ज़िंदगी सीखा है। आला इन मानों में कि तुम उसको नीचे से देख रहे हो और तुम उसको बहुत ऊंचा समझ रहे हो, उसमें बड़ी चमक दमक है, बहुत कशिश है, लेकिन वो महंगा बहुत है। और तुम्हारी सोसाइटी का एक तबका दिन ब दिन उस महंगी तर्ज ज़िंदगी को अपनाता चला जा रहा है और गरीब अवाम उन्नास का तबका तुम्हारे इस नए तबके के वजूद में आने के साथ साथ और ज़्यादा नीचे की तरफ धकेला जा रहा है, क्योंकि कौमी इक्तसादियात का सम टोटल उसका मजमूआ तर्ज ज़िंदगी बदलने से तो नहीं बढ़ जाया करता। तर्ज ज़िंदगी बदलने से उसके मजमूआ के मसारिफ में अदम तवाज़ुन पैदा हो जाया करता है। तो मैं उनको ये समझाता रहा हूँ टेलीविज़न पर भी, रेडियो पर भी, तब अखबारात में भी, मजालिस में भी और इनफरादी मुलाकात की सूरत में भी कि खुदा के लिए वापसी की तरफ लौटो, तुम्हारी मुस्तकबिल की बका तुम्हारे माजी में है, वापस जाओ, इन आदतों को छोड़ दो जो महंगी आदतें हैं ज़िंदगी की और जिनकी बिना तुम्हारी सरजमीन में नहीं बल्कि मगरबी सरजमीनों में है। तुम ऐसी ज़िंदगी के आदि बन गए हो जिसकी ज़रूरियात तमाम तर मगरबी दुनिया में पैदा हो रही हैं। दरख्त वहाँ हैं और फल महंगे हैं और तुम उन महंगे फलों को खाने के आदि बन चुके हो और अपनी सरजमीन के सस्ते फलों से दिन ब दिन बेजार होते चले जा रहे। ये सूरत हाल तुम्हें लाजमन तबाही के घड़े की तरफ पहुँचाएगी। यही सूरत हाल किसी हद तक मशरकी यूरोप को भी दरपेश होगी, लेकिन चूंकि उनकी हमदर्द हमसाया कौमें मौजूद हैं, मुझे यकीन है कि इस सूरत हाल से उनको नुकसान तो पहुंचेगा लेकिन वो हलाक नहीं होंगी और कुछ अरसे के बाद इक्तसादी खुशहाली हो दोगी तो सही, लेकिन बदियों के साथ, ऐसी बुराइयों के साथ जो उनकी इंसानियत को कुचल देंगी। दूसरा ख़तरा ये दरपेश है कि मज़ाहिब बड़ी तेज़ी के साथ इन ममालिक में दाखिल होने की कोशिश करेंगे और वो मज़ाहिब भी कोशिश करेंगे अपनी उन शक्लों के साथ जिनके खिलाफ रद्द अमल के नतीजे में इश्तराकियत वजूद में आई थी। एक ईसाइत वो है जो हज़रत अक़दस ईसा अलैहिस्सलाम की ईसाइत थी, उसके खिलाफ कोई रद्द अमल उन लोगों में पैदा नहीं हो सकता था जिन्होंने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को माना। वो इतनी मोहब्बत करते थे उस ईसाइत से कि सोसाइटी जब उसको कुचलने के लिए उन पर मजालिम करती थी तब भी उसका साथ नहीं छोड़ते थे। वो हसीन ईसाइत थी, वो इंसानियत की तालीम देने वाली ईसाइत थी, वो ऐसी ईसाइत थी
जो अर्श से नूर के तौर पर उनके दिलों पर नाजिल हुई थी, 300 साल की मुसलसल अजाब की चक्की में पीसे जाने के बावजूद वो ईसाई अपनी ईसाई उस प्यारी और मुकद्दस ईसाइयत के वफादार रहे। वो ईसाइयत जिसके खिलाफ मार्क्स ने और इश्तराकी फलसफा दानों ने बगावत की है, वो एक बिगड़ी हुई ईसाइयत की शक्ल थी, जहाँ ईसाइयत का नाम तो था, इस्लाम ईसाइयत की अखलाकियात का कोई भी दखल नहीं था। और जो दिलों को मुतमईन नहीं कर सकती थी, ऐसे दौर में ज़माना दाखिल हो चुका था कि जबकि इंसानी अकल और उसके तजारिब ने खुदा की बनाई हुई दुनिया का एक ऐसा नक्शा उसके सामने रख दिया कि जो बिगड़ी हुई बाइबल की तालीम से मुतजाद था, और अकलों ने उस इलाही तालीम के खिलाफ लाजमन बगावत करनी थी जो वाकियाती मुशाहदात के मुखालिफ खड़ी हो। फिर अखलाकियात का ये हाल था कि एक मुनाफ़क़त पैदा हो चुकी थी, और चर्च ने ये जुल्म किया इस के ऊपर कि ईसाई जब बदअखलाकी में बढ़ने शुरू हुए तो बजाय इसके कि उनको ये कहते कि तुम्हारा ईसाइयत से कोई ताल्लुक नहीं, उन्होंने हर किस्म की बदअखलाकी को बर्दाश्त करना शुरू किया, सिर्फ ये चाहा कि ये लोग ईसाइयत को छोड़कर बाहर ना चले जाएं, नाम तो रखें कम से कम, और अपने माशरे का जो चाहे, अपने माशरे को जो चाहे नए रंग अता करें, नए नकूश दें, इसका नाम ईसाई माशरा ही रखें, उनके लिए यही काफ़ी था। चुनांचे ईसाइयत के पर्दे में एंटी क्रिश्चियन, एंटी क्राइस्ट माशरा वजूद में आना शुरू हुआ, और अब ये हाल हो गया है कि चर्च में खुलम खुला ये बहसें होती हैं कि लवातत ना सिर्फ जायज़ है बल्कि ये एक इंसानी बुनियादी हक है, और ईसाई पादरी और अहदेदार अगर इस जुर्म में मुलव्वस हों तो कतन उनके अहदे के खिलाफ ये बात नहीं जानी चाहिए, और नाउज़ बिल्ला हज़रत मसीह पर भी अखलाकी लिहाज से ये ईसाई दुनिया बड़े सख्त हमले कर रही है जो नाकाबिले बर्दाश्त है। तो ये वो बगावत थी, इस किस्म की मसनूई ईसाइयत के खिलाफ एक ऐसे फ़लसफे ने बगावत की जो इक्तसादी लिहाज से भी गैर मुतमईन था। अब वापस इन चीज़ों की तरफ लौटाने की कोशिश की जाएगी, उस इक्तसादी निज़ाम की तरफ कोशिश की जाएगी जिसके नतीजे में अपने भाइयों की एक्सप्लॉयटेशन एक लाजमी नतीजा है, एक लाजमी वाक़या है जो रूनुमा होना है, और लज्जत तलबी से के नतीजे में सोसाइटी में बदअमनी का पैदा होना और फ़रूग़ पाना एक लाजमी हकीकत है जिसको तब्दील नहीं किया जा सकता। और चूंकि कोई अखलाकी कदर बाकी नहीं रही, इसलिए वो लोग ज़्यादा मादर पिदर आज़ाद हैं जुल्म करने पर और जुल्म करके अपने लिए कुछ मनफियत हासिल करने पर। इसलिए वो निज़ाम इश्तराकियत का अगर पूरी तरह कुलियतन निज़ाम वहाँ टूटा तो वहाँ क़्यामत बरपा हो जाएगी, और ये बाहर की दुनिया के लिए खुशी की बात नहीं होगी बल्कि बहुत से ख़तरात का पेश खेमा बनेगी। जो मज़ाहिब दाखिल होने की कोशिश कर रहे हैं वो मज़ाहिब भी उनको आगे बढ़ाने की बजाय अक्सर पीछे ले जाने वाले मज़ाहिब हैं। ईसाइयत ऐसी शक्ल में वहाँ दाखिल होने की कोशिश करेगी कि वो चंद सौ साल पहले के इक्तसाई ईसाई अकायद की तरफ उनको वापस लौटा दे, उस दौर के अकायद की तरफ वापस लौटा दे जिस दौर से बागी होकर वो ईसाइयत से अलग हुए थे। इस्लाम की तरफ से भी बदकिस्मती से वो इस्लामी ममालिक वहाँ इस्लाम दाखिल करने की कोशिश करेंगे जो इस्लामी ममालिक रुजत पसंद हैं, और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्लाम की रूह से नावाकिफ़ हैं और मेडिवल इस्लाम को इस्लाम समझते हैं, यानी अज़मन वुस्ता के इस्लाम को ही वो इस्लाम समझ रहे हैं जिसमें तलवार को, जबर को, टेररिज्म को, खिलाफ़ अपनी मर्ज़ी के खिलाफ राय को बर्दाश्त ना करने को बुनियादी हैसियत हासिल है।
और वो समझते हैं कि इस्लाम का ये हक है कि सारी दुनिया से नाइंसाफ़ी का सलूक करे। वो समझते हैं कि इस्लाम को ये हक है कि अगर कोई दुनिया में किसी सोसाइटी में मुसलमान होना चाहे तो वो मुसलमान हो, और वो उस सोसाइटी को कोई हक नहीं है कि उसके इस्लाम की राह में रोक डाले। लेकिन अगर कोई मुसलमान कोई दूसरा मजहब इख्तियार करना चाहे तो उसको कोई हक नहीं है, और इस्लाम ये हक रखता है कि उसकी गर्दन उड़ा दे। ये नाइंसाफी एक ऐसे मजहब की तरफ मंसूब की गई है ज़ालिमाना तौर पर जो दुनिया में इंसाफ का सबसे बड़ा आलमरदार था। इसकी बुनियादी तालीम यह है कि वला यजरमन्नकुम शनान कौमिन अला अल्ला तादलू अक़रबुल्लतफ़ा। ए मोहम्मद मुस्तफ़ा को खुदा के नबी और रसूल तस्लीम करने वालों सुनो, इंसाफ को हर हालत में फोकियत देनी होगी। गैरों के साथ मुकाबले के गैरों के साथ जब तुम्हारे मसाइल दरपेश होंगे और तुम फैसला करने वाले होगे तो याद रखना कि बराबर के तोल के असूल पर फैसला करना। अगर वो कौमें तुम्हारी दुश्मन भी रही हों और तुमसे नाइंसाफियां भी करती रही हों तब भी तुम्हें ये हक नहीं दिया जा सकता कि तुम उनसे भी नाइंसाफी का सलूक करो। बुनियादी मजहबी अकायद में जिसमें जहां नाइंसाफियां दाखिल कर दी गई हों उस मजहब में इंसाफ का कोई तसव्वुर बाकी नहीं रह सकता। बस इस्लाम की तरफ से वो नुमाइंदगान इस नई आज़ाद होने वाली दुनिया में इस्लाम का तसव्वुर लेकर दाखिल होंगे जो इस्लाम का एक बिगड़ा हुआ तसव्वुर है और जिससे इंसानी फितरत तनाफुर करती है। और मगरबी दुनिया से ईसाइत के अलमबरदार भी इसी तरह दाखिल होंगे और दोनों के पीछे सियासी ताकतें कारफरमा होंगी। यानी बज़ाहिर वो फल जो पेश किया जा रहा है वो मजहब है, लेकिन वो हाथ जो फल पेश कर रहे हैं वो सियासी होंगे। और आज तमाम बड़ी बड़ी सियासी ताकतों ने अपने मंसूबों में इस बात को दाखिल कर लिया है कि इन बदलते हुए हालात के नतीजे में एक दूसरे से सबकत ले जाते हुए जलतर अपने मजहब के उस तसव्वुर को वहाँ तकवीत दी जाए जो मजहब उनके सियासी उरूज और नफूज में भी काम देगा, और इसके नतीजे में एक और बहुत ही बिगड़ी हुई शक्ल पैदा हुई है वो है मजहब और मजहब के मानने वालों में इम्तियाज ना करना, मजहब को नेशनैलिटी बना देना। कोई दुनिया का मजहब नेशनैलिटी पैदा नहीं करता, वो उम्मत पैदा करता है जिसकी बिरा अखलाक पर हुआ करती है और ऐसे अखलाक पर होती है जो तमाम बनी नौ इंसान का मुश्तरक सरमाया होते हैं। इसलिए उम्मतों से किसी को खतरा दरपेश नहीं हो सकता। लेकिन अगर मजहब को नेशनैलिटी तामीर करने के लिए इस्तेमाल किया जाए तो उससे मजहब दूसरी कौमों के मद्दे मुकाबल खड़ा हो जाता है। यानी मजहब के मुकाबल पर मजहब नहीं रहते सिर्फ, मजहब के मुकाबल पर कौमियतें उभर आती हैं और कौमियतों के मुकाबल पर मजहब को कौमियतें पैदा करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ऐसे हालात रूस में हैं जहां ईसाइत को एक्सप्लॉयट करके मरकजी रूसी निज़ाम के खिलाफ बगावत पर आमादा करने की कोशिशें की गईं, जैसा कि पोलैंड में हुआ, और ऐसे मुसलमान ममालिक रूस के साथ मुतल्लक मौजूद हैं जहां यही खतरा है कि बहुत से इस्लामी ममालिक अपनी सियासी नफूज की खातिर इस्लाम को एक्सप्लॉयट करेंगे और इस्लाम का इस्तेसाल कर रहे होंगे, लेकिन इस्लाम के इस्तेसाल के साथ साथ वो कौमों का भी इस्तेसाल करेंगे और वो समझेंगे कि इस तरह हमारा नफूज वहाँ बढ़ेगा। और लाजिम है कि ये लोग मिलिटेंट इस्लाम और फौजी और खूनी इस्लाम का तसव्वुर वहाँ दाखिल करें और इन कौमों को बताएं कि तुम्हारी आज़ादी का एक ही तरीका है कि मुसलमान नाम पर इकट्ठे हो जाओ और मुसलमान नाम पर रूस से आज़ादी हासिल करो और खून खराबा करो और जो कुछ तुम बिगाड़ कर सकते हो पैदा कर दो, बदमनी करो, फसाद करो, कत्ल वगारत करो, इस्लाम के नाम पर करो। इसका लाजमी नतीजा ये है कि गैर मुस्लिम रूसी जो अभी तक भी
तादाद में मुस्लिम रूसी से ज़्यादा, रूस के मुसलमानों से ज़्यादा है। जब मैं रूस की बात करता हूँ तो रशिया मुराद नहीं, हम जब उर्दू में रूस कहते हैं तो हमारे जहन में यूएसएसआर का तस्वुर उभरता है, और रशियन जब रूस की बात सुनता है तो वो समझता है कि सिर्फ रशिया की बात हो रही है, जो रूस की बहुत सी रिपब्लिक्स में से एक रिपब्लिक है और मरकजी यूरोपियन रिपब्लिक है। तो बहरहाल मैं इसकी दुरुस्ती कर दूं, मेरे जहन में रूस से मुराद वसी तर रूस है जिसके निज़ाम से बहुत सी रियासतें मुंसलिक हैं। इस्लामी रियासतों को अगर इस बात पर उभारा गया और रुपए और हथियारों से उनकी मदद की गई कि तुम इस्लाम के नाम को इस्तेमाल करके रूस से आज़ादी हासिल करने की कोशिश करो, तो इस्लाम के खिलाफ एक बहुत बड़ी नफरत की लहर सारे रूस में फैल जाएगी और नहत खौफनाक तसादुम होंगे, और उसके नतीजे में मगरबी दुनिया मजीद दुनिया तमाम दुनिया को ये बावर कराने में कामयाब हो जाएगी कि इस्लाम खून का मज़हब है और इसकी फितरत में फसाद दाखिल है, हालांकि इस्लाम नाम ही अमन है और हर बात जो अमन के खिलाफ है वो इस्लाम के से मुतसादिम और इस्लाम के मुखालिफ है। बस ये दौड़ भी वहाँ सख्त शुरू हो जाएगी और शुरू हो चुकी है। बहुत से मुसलमान ममालिक राबते पैदा कर रहे हैं और बढ़ा रहे हैं, मशरकी यूरोप से भी और रूस की उन रियासतों से भी जहाँ मुसलमान या कसरत में हैं या बड़ी तादाद में मौजूद हैं, और उनको मदद की लालच दी जा रही है और कहा जा रहा है कि एक आर्म्ड स्ट्रगल जहाद के नाम पर शुरू करो। ये जहाद जो है इसके अंदर कुछ बुनियादी कमज़ोरियाँ मज़हबी नकायस के अलावा भी हैं। अव्वल तो ये इस्लामी जहाद बिल्कुल नहीं है, लेकिन इससे क़त्अ नज़र इसमें बाज़ और नकायस ये हैं कि अब तक दरमियान की मुसलमान दुनिया जो जंगें लड़ती रही है वो इल्ला माशाल्लाह चंद दिनों की इसराइल की जंग के अलावा ज़्यादातर आपस में ही रही हैं, और जहाद एक दूसरे को कत्ल करने में इस्तेमाल हुआ है, और जहाद के लिए हथियार मगरबी कौमें या मशरकी कौमें ही मुहैया करती रही हैं, और अगर चंद मामूली फैक्ट्रियाँ थी तो उनको चलाने के लिए उनकी बका के लिए मगरबी नो हाउ यानी मगरबी इल्म सनतकारी की ज़रूरत है। बस ये कैसा जहाद होगा जो मगरबी कौमों से किया जा रहा होगा और मगरबी कौमों से हथियार मांग के किया जा रहा होगा, और ऐसा जहाद पनप कहाँ सकता है? लेकिन मुझे डर ये है कि ये नहीं होगा, बल्कि आलम इस्लाम के लिए बहुत बड़े खतरात दरपेश हैं। मगरबी कौमें ज़्यादा समझदार हैं, ज़्यादा मंझी हुई सियासतदान हैं, और यहाँ जब खतरात को बढ़ाकर बयान किया जाता है तो ये कौम के लिए अलार्म बजाया जाता है कि इस्लाम के बढ़ते हुए नफूज के ख़िलाफ़ तैयार हो जाओ और ऐसे मंसूबे बनाओ कि जिसके नतीजे में मुसलमान ममालिक एक दूसरे से और बददन होने शुरू हों, एक दूसरे से और ज़्यादा फटने शुरू हो जाएँ और इनकी नेशनैलिटी का तसव्वुर बेदार हो तो अपनी नेशनैलिटी के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो, दूसरी कौमों के ख़िलाफ़ इस्तेमाल ना हो। और अब तक का मेरा तजर्बा यही है कि मुसलमान सियासतदान बदकिस्मती से ऐसे सादा हैं, ऐसे कम फहम हैं कि हमेशा इनके हाथों में शतरंज के मोरों की तरह खेलते हैं और ख़ुद खतरात की घंटियां बजाते हैं। अगर वो गलत जहाद के तसव्वुर को, जो कुरानी तसव्वुर नहीं है, अपनी कमज़ोरी की हालत में उछाल उछाल कर पेश ना करें तो मगरबी दुनिया को कोई ज़रूरत नहीं है कि उनके बारे में फ़िक्रमंद हो। कमज़ोरी की हालत में बड़े बड़े ताली के दावे करते हैं, जैसा कि हमने देखा है कि बाज़ दफ़ा के कमज़ोर आदमी की ताकतवर से लड़ाई हो तो वो और गालियाँ देता है, कमज़ोर जितनी मार खाता है गालियाँ देता चला जाता है और जितनी गालियाँ देता है उतनी मार खाता है। तो जहाद का अलार्म मगरबी कौमों के लिए गालियों का हुक्म रखता है और वो कहते हैं अच्छा फिर तुम गालियां देते हो और तुम्हें टिकाएंगे और मारेंगे, और ये सिलसिला कई सौ साल से जारी चला आ रहा है और आज तक मुसलमान रियासतों के सियासतदानों को ये हिकमत समझ नहीं आ सकी जो
सलाहुद्दीन को समझ आई थी। और कई दफ़ा मेरे दिल से नुका दुआ निकलती है कि खुदा ताला अगर मजहबी दुनिया मजहबी लिहाज से इनको होश नहीं देता तो कम से कम सियासी बका के लिए इनमें कोई सलाहुद्दीन ही पैदा कर दे। सुल्तान सलाहुद्दीन का वो दौर था जो सियासत के लिहाज से इंतहाई रोशन दानिश्वरी का एक दौर था, और उसने अपनी गालिब हिकमत के ज़रिए मगरबी ताकतों को कौमी लिहाज से शिकस्त दी। इस्लामी नुक्ते नगाह से नहीं बल्कि कौमी लड़ाइयाँ थीं, उन कौमी लड़ाइयों के नतीजे में वो फतेहमंद अगर हुआ है तो अपनी बालिग नज़री के नतीजे में हुआ है, ज़्यादा मादी ताकत के नतीजे में नहीं हुआ। तो ये खतरात भी दरपेश हैं। अहमदियत के लिए इस इन बातों की वजह से बहुत ही मुश्किलात पैदा हो गई हैं। हम किस किस को संभालेंगे, किस किस को अकल देंगे, किस किस को तालीम देंगे। अखलाकी हिफाजत करना भी खुदा ने हमारे ज़िम्मे डाल रखा है। मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगाम को अपनी असली पाकीज़ा सूरत में निखार करके दुनिया के सामने पेश करना भी हमारे ज़िम्मे है, और दुनिया को हर किस्म के ख़तरात से बचाने की ज़िम्मेदारी भी हमारे ज़िम्मे है। और बज़ाहिर यूँ मालूम होता है कि हमारी मिसाल उस टटीरी की तरह है जिसके मुतलिक बयान किया जाता है, यानी टटीरी एक ऐसा परिंदा है जिसके जो टांगें ऊपर करके आसमान की तरफ करके सोता है। बाकी परिंदे तो टांगें अपने पेट के नीचे दबा के सोते हैं, वो टांगें ऊंची करके सोता है। तो कहानी में कहा जाता है कि किसी ने टटीरी से पूछा कि तुम टांगें ऊपर करके क्यों सोती हो, तो उसने जवाब दिया मुझे खतरा ही रहता है कि सोते में आसमान ना गिर पड़े, और अगर गिरे तो मैं अपनी टांगों पर संभाल लूं। ये एक लतीफ़ा है, लेकिन बाज़ दफ़ा बहुत सी मामूली कमज़ोर अकलियतों पर यह लतीफ़ा सादिक आता है लेकिन संजीदगी के साथ। खुदा के बहुत से कमज़ोर ऐसे बंदे होते हैं जिनको दुनिया का आसमान संभालने के लिए मुकर्रर किया जाता है। हज़रत मसीह के दौर की तरफ वापस लौट के देखें, उनकी क्या दुनियावी हैसियत थी, क्या मादी ताकत उनको हासिल थी। पैगाम भी वो नहीं था जो आजकल के गलत जहाद का तसव्वुर है, बल्कि पैगाम तो ये था कि अगर तुम्हें एक गाल पर कोई थप्पड़ मारे तो दूसरा गाल भी पेश कर दो। बज़ाहिर कितनी कमज़ोर जमात थी और कितनी कमज़ोर तालीम थी, और उसे हुक्म ये था कि तमाम रोमन अम्पायर पर तुमने काबिज़ होना है और जूडिया की खोई हुई इज्जतों को तुमने दोबारा हासिल करना है। और रोमन अम्पायर के खंडरात से जिसने एक लंबे अरसे तक यहूदियत पर काबिज रहकर यहूदियों को जलील और रुस्वा कर दिया था और तौरात की तालीम को हकीर और रुस्वा करके दिखाया था, तुम उन मजलूमों ने गालिब आना है जिन पर यहूदी भी जुल्म करते हैं और रोमन अम्पायर भी जिनके दुश्मन है। तुम मादूद चंद हो मगर खुदा तुम्हारे साथ है और तुम्हारी तालीम की ताकत तुम्हारी जमानत देगी, हमेशा जमानत देगी कि जब तक इस पाकीज़ा तालीम पर जारी कायम रहोगे। तुम ही हो जिसने ये मुसीबतों के आसमान के पहाड़ को जो यहूदियों पर मुद्दतों से सैकड़ों साल से टूट रहा था रोकना है और इस आसमान पर काबिज हो जाना है। क्या आज बड़ी नौ इंसान की तारीख मुत्तहिदा तौर पर इस बात पर गवाह है कि नहीं है कि उस कमज़ोर ईसाइत को इस अजीम जिम्मेदारी अदा करने की लाजमन तौफीक मिली। 300 साल के अंदर अरसे के अंदर अंदर वो जिसकी हैसियत एक टटीरी से बढ़कर नहीं थी, जो ये दावा कर रही थी कि हमने मुसीबतों के आसमान को अपनी टांगों पर लेना है, उस ईसाइत को तौफीक दी कि रोमन अम्पायर के आसमान को अपने पांव तले कुचल दे और एक नया आसमान बनाए। बस ऐ मसीह मोहम्मदी की जमात, तुम्हारे लिए मासूमी की मायूसी की कोई गुंजाइश नहीं। अगर तुम मायूस हुए तो इतना बड़ा गुनाह होगा कि इससे पहले किसी मजहबी जमात ने इतना बड़ा गुनाह ना किया होगा, क्योंकि तुम इंसानियत की आखिरी उम्मीद हो, इंसानियत की पनाह के लिए आखिरी आमाजगा हो। तुम मुख्तसर हो, तुम थोड़े हो, तुम कमज़ोर हो। जैसे पहले ज़माने के यहूद ने कुछ अरसे तक
अपने मजलूम भाई ईसाइयों पर मजालिम किए थे, तुम भी ऐसे ही मजालिम का निशाना बनाए गए हो, जिनकी हिफाजत के लिए, जिनके बचाव के लिए तुम नए अज़्म और नए वलवले लेकर उठे हो, जिनकी खातिर तुमने सब दुनिया से दुश्मनियां मोल ली हैं और उनका मुकाबले पर कल बड़े आगे निकल खड़े हुए हो। तुम्हारी पीठ पे वही हाथ हैं जो खंजर घोंप रहे हैं। बज़ाहिर कितनी मायूसी की कैफियत है, मगर मैं उस खुदाए ज़ुल जलाल की कसम खाकर कहता हूं जिसने कमजोर ईसाइयत को दुनिया पर गालिब आने का हुक्म दिया और गालिब करके दिखा दिया। और मैं हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुदा को गवाह ठहराकर कहता हूं कि वो चंद कमजोर इंसान जिनके घर छीने गए, जिनको कलमा शहादा के जुर्म में गलियों में घसीटा गया और जिन पर तपते हुए पत्थर रखे गए जिनकी छातियों पर, जिनकी औरतों को नेजे मारकर शहीद कर दिया गया, जिनको खोद पहनाकर और जिना पहनाकर अरब के तपते हुए सहराओं में खड़ा कर दिया गया और मजबूर किया गया कि तुम कलमे तौहीद का इनकार कर दो, मगर इनकार न कर सकी। वो मजलूम जो अपने घरों से निकाले गए, जिनके मुतल्लिक कुरान ने गवाही दी कि उज़िना लिल्लज़ीना युकातलूना बिअन्नहुम ज़ुलिमू वइन्ना अल्लाहा अला नसरिहिम लक़दीर अल्लज़ीना उख़रिजू मिन दियारिहिम बिग़ैरि हक़्क़िन इल्ला यकूलू रब्बुना अल्लाह। कि ये मोहम्मद मुस्तफ़ा के कमजोर साथी जिनको हम तलवार उठाने की इजाजत दे रहे हैं, किसी ताकत की बिना पर इजाजत नहीं दे रहे, ये तो इतने कमजोर हैं कि अपने घरों की हिफाजत नहीं कर सके, अपने शहर से बेशहर हो गए और मुल्क से मुल्क बदर हो गए, और ऐसे मजलूम हैं कि जो चाहता है उठकर इन पर तलवार सौंत लेता है और जिस तरह चाहे इनके टुकड़े टुकड़े करता है और इनको नेजे की अनियों का निशाना बनाता है, मगर ये मजलूमियत से 13 साल तक इस जुल्म को बर्दाश्त करते चले आए और उफ तक न की। मैं खुदा ने ये कहता है कि मैं जब इनको इजाजत देता हूं कि उठो और इन ताकतवर दुश्मनों से भिड़ जाओ और इनके मुकाबले पर उठ खड़े हो, तो इस वजह से नहीं कि ये लोग ताकतवर हो चुके हैं, बल्कि बज़ाहिर ये ऐसा ही हुक्म है जैसे मोले को शहबाज से लड़ने की इजाजत दे दी जाए, बल्कि उससे भी ज्यादा खतरनाक हुक्म है। आज किसी कमजोर से इंसान को अगर ये कह दिया जाए कि हैवी वेट वर्ल्ड चैंपियन से, जो बॉक्सिंग का वर्ल्ड चैंपियन है, हम तुम्हें लड़ने की इजाजत देते हैं, वो खुश होगा या गम और फिक्र से उसकी जान निकल जाएगी। ये इजाजत जो जहाद की इजाजत है और जहाद की रूह है, ये ऐसे हालात में दी गई थी, से गलत नतीजे निकालना और गलत नतीजे निकाल कर इस्लामी जहाद को दुनिया में बदनाम करना सबसे बड़ा इस्लाम पर जुल्म, ऐसे हालात में दी गई थी जो मैंने बयान किए हैं, जो कमजोरी के इंतहाई हालात थे। बस खुदा ताला ने बात को आगे बढ़ाने से पहले देखें किस हिकमत से काम लिया, फरमाया उज़िना लिल्लज़ीना युकातलून बिअन्नहुम ज़ुलिमू, हम इजाजत दी जाती है आज और इज़्न आम है उन लोगों को तलवार उठाने की जिनके खिलाफ तलवारें सोती गई हैं और बड़ी देर से तलवारें उठ रही हैं और वो मजलूम हैं, बेअन्नहुम ज़ुलिमू। फिर क्यों इजाजत दी जा रही है कमजोरों को? मान अगली बात कहने से पहले फरमाया इन्नल्लाहा अला नसरिहिम लक़दीर, इजाजत देने वाला जिम्मेदार है और इजाजत देने वाला कायनात का खुदा है, उस खुदा से दुनिया की कोई ताकत टकरा नहीं सकती। रहा था उस दौरान काबे का घून भर लेता तो बेहतर था।
बस ऐ मसीह मोहम्मदी के गुलामों, जो आज इतने कमजोर हो कि अपने वतन से भी बेवतन कर दिए गए हो, जो आज इतने बेबस हो कि अपने वतन के शहरी हकूक से भी कुल्लियतन महरूम कर दिए गए हो, जिनकी इज्जत से खेलना खेलने का हर दरिंदे को हक है, और जिनको यह हक नहीं कि हर हमला आवर के मुकाबले पर उफ भी कर सके, वो उफ भी करें तो उसकी तकलीफ दुश्मनों को पहुंचती है और उसके नतीजे में मजीद सजा दी जाती है। वो जमाने लद गए जबकि किसी कौम के रहनुमाओं को दुश्मन को गालियां देने के नतीजे में ऐसी कौमों ऐसे लोगों पर जुल्म किए जाते थे। ऐ कमजोरों, जिनसे बढ़कर आज दुनिया में कोई कमजोर नहीं, तुम्हें तो इस जुर्म की सजाएं दी जाती हैं कि तुम मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ क्यों करते हो, उन पर दुरूद क्यों भेजते हो। यह तुम्हारी हालत है जो जहां अहमदियत को एक कुछ ना कुछ ताकत हासिल है, उस वतन में भी तुम इतने बेताकत हो कि तुम्हारे साथ इंसानियत का अदना सलूक भी रवा नहीं रखा जा रहा। तुम्हें खुदा ने इस दुनिया के नक्शे को बदलने के लिए पैदा किया और खड़ा किया है। तुम्हें खुदा इजाजत देता है कि इस्लाम के हकीकी रूहानी जहाद के ना सिर्फ तुम अलमबरदार हो बल्कि तुम ही अलमबरदार हो। उठो और तमाम दुनिया को इस्लाम के लिए फतह करो। बस ये याद रखना और कभी ना बुलाना कि तुम कमजोर हो, और यकीनन कमजोर हो, मगर वो खुदा कमजोर नहीं जिसने तुम्हें जहाद की इजाजत दी है। इन्नल्लाह अला नसरहिम लकदीर, वो खुदा जो हमेशा मजलूमों की नुसरत पर कादिर रहा है, खुदा की कसम तुम्हारी भी नुसरत फरमाएगा और लाजमन तुम्हें तमाम दुनिया पर गालिब करके दिखाएगा। लेकिन याद रखो कि तुम्हारे हथियार मोहब्बत के हथियार हैं, हुस्ने खुल्क के हथियार हैं, दलाइल के हथियार हैं, और तुम कौमों को जिंदा करने के लिए पैदा किए गए हो, मारने के लिए पैदा नहीं किए गए। हज़रत अक़दस मसीह मऊद अलैहिस्सलाम की सीरत का एक वाक़िया मुझे बहुत ही प्यारा लगता है। जब आप लाहौर तशरीफ़ ले गए एक जलसे के मौके पर, तो आपके उस शाख ने अपने बड़े बे इंतहा इश्क के मुजाहरे की खातिर ऐसा किया कि जिस गब्बगी पर आपको बिठाना था वहाँ से घोड़ा खोल दिया और आपके उस शाख और खुदाम उस बग्गी के आगे जुत गए। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने जब देखा तो आपको बहुत तकलीफ़ पहुँची, लेकिन बड़े तहमुल से इतना कहा कि मुझे तो खुदा ने जानवरों को इंसान बनाने के लिए भेजा था, इंसानों को जानवर बनाने के लिए नहीं भेजा था। बस आज तुम वो हो जिनको जानवरों को इंसान बनाने के लिए भेजा गया है और जानवरों को इंसान बनाने के लिए मबूस किया गया है, जबकि तमाम दुनिया के माशरे इंसानों को जानवर बना रहे हैं और उनकी बहीमाना सिफात को अंदर से उछाल कर बाहर निकाल रहे हैं, और उनकी इंसानी कदरों को जो हजारों साल की मेहनत के बाद इंसानी तहजीब ने सीखी थी मिलिया मेट करते चले जा रहे हैं। इन कदरों की हिफाजत भी तुमने करनी है, इस मरती ही दुनिया को नई ज़िंदगी तुमने अता करनी है, मगर ये आला अखलाक से होगा, और महज आला अखलाक से नहीं बल्कि इन लंबे अरसे की मुसलसल कुर्बानियों के नतीजे में ऐसा होगा। और जब तक तुम दुआगो नहीं बनोगे, जब तक
तुम्हारी दुआओं में असर पैदा नहीं होगा, तुम ये रूहानी इनकलाब बर्पा नहीं कर सकते। देखो, मसीह अव्वल को भी खुदा ने मुर्दों को जिंदा करने के लिए भेजा था, और हजरत अकदस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी यही एजाज बयान फरमाया, इज़ा दाअकुम लिमा युहयीकुम, कि जब वो तुम्हें पुकारता है इस गरज से कि तुम्हें जिंदा करे तो लब्बैक कहा करो। तुमने मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम की तरफ से जिंदगी के पैमाने भर भर कर दुनिया में लुटाने हैं और मुर्दा दिलों के ऊपर आब हयात छिड़कने हैं, ये है तुम्हारा मुकाम और तुम्हारा मर्तबा। इसलिए तुम्हारे तमाम अखलाक इस आला मकसद के हसूल के मुताबिक ढलने चाहिए। तुम्हें देखकर बड़ी नौ इंसान को यह एहसास होना चाहिए कि यह जिंदगी का पैगाम लेकर आने वाला इंसान है, इसका वजूद जिंदगी बख्श है, इसके अंदर खुदाई सिफात पैदा हो चुकी हैं, और यही वो मोजज़ा है जो पहले तुम्हारे अंदर नमूदार होगा, फिर दुनिया में इस मोजज़े का असर ज़ाहिर होगा। अगर इसके सिवा तुम वैसे चाहो कि इस दुनिया को अपना मुती और ताबे फरमान कर लो, तो ना तुम इस गरज के लिए पैदा किए गए हो, ना ये दुनिया तुम्हारे फरमान के ताबे आने वाली दुनिया है। ये तो अपने रहनुमाओं के खिलाफ भी बगावत के अलम बुलंद कर चुकी है, बड़ी खुद सर हो चुकी है, और किसी की बात मानने वाली नहीं, हर बात पर वजह पूछती है, कहती है बताओ साबित करो। आज एक सुबह मुलाकात में एक माँ रोती हुई मेरे पास आई कि मेरी बच्ची जवान हो रही है, मैं उसको अखलाक की तालीम देती हूँ और समझाने की कोशिश करती हूँ, हर छोटी सी छोटी बात पर वो दलील मांगती है, और मुझ में इतनी ताकत नहीं है कि मैं उसे समझा सकूं कि क्यों ये चीज़ उसके लिए बुरी है या क्यों फलां चीज़ उसके लिए अच्छी है। तो दुनिया के मिजाज तो ये हो चुका है। इसे फतह करना है तो हकीकी तौर पर खुदा नुमा वजूद बनकर और खुदाई सिफात को अपने अंदर दाखिल करके फतह कर सकोगे, और दुआओं के जरिए ये फतह होगी। बस दुआएं करो और दुआएं करो और दुआएं करो, और याद रखो कि हजरत अकदस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दुनिया के ताले खोलने की चाबी को हमारे हाथों में उस वक्त थमा दिया था जब इन अजीम कौमों के उरूज की और इनके गैर मामूली ताकत पकड़ने के बाद दुनिया पर गालिब आने की पेशगोई फरमाई थी, और साथ ही ये फरमाया कि वला यदान ले अहदिन ले क़िताल हिमा, बनी नौ इंसान में से खुदा ने किसी को वो हाथ नहीं बख्शे जो इन दो बड़ी कौमों जिनकी पेशगोई की गई थी, जो आज मशरक़ी दुनिया और मगरबी दुनिया के तौर पर उभर कर हमारे सामने आई हैं, कि इनका मुकाबला तलवार के ज़रिए कर सके। तो क्या ये मायूसी की तालीम थी? नहीं, आपने फरमाया कि उस वक्त के मऊद पर, उस वक्त के मसीह पर खुदा वही नाजिल फरमाएगा और उसको बताएगा कि दुआ के हथियारों से इनका मुकाबला करो। बस आज से 1400 साल पहले, जबकि इन वाकयात की बुनियादें भी मौजूद नहीं थी, इनका तसव्वुर भी कोई मौजूद नहीं था, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना सिर्फ इनकी वजाहत से पेशगोई फरमाई बल्कि फतह की चाबी हमारे हाथों में दुआ की सूरत में थमा दी है। बस दुआगो बनने के लिए दुआगो बनने वालों के अखलाक बनाने होंगे, वो सिफात अपनानी होंगी। ये फतूहात नारों के जरिए नहीं हासिल हुआ करती, जोश के जरिए हासिल नहीं हुआ करती। नारे और जोश की कोई जिंदगी नहीं होती, सब्र की जरूरत है, इस्तिक्लाल की जरूरत है, मुस्तकिल मिजाजी की जरूरत है, अपनी सारी जिंदगी खुदा के हजूर पेश कर देने की जरूरत है, और उसके बाद इस बात की जरूरत है कि हम ये अर्ज करें कि हमने सब कुछ पेश कर दिया मगर अब भी हम बिल्कुल यतन बेताकत और बेबस और बेकस हैं, हमारे पास कुछ भी नहीं। इसलिए ऐ खुदा, तू उन वादों को हमारे हक में पूरे फरमा जो वादे तूने अपने महबूब हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किए थे। हम आज उन वादों का हकदार बनने के लिए नंगी खाली झोलियां लेकर तेरे हजूर हाजिर हुए हैं, उनमें कुछ भी नहीं है सवाए तेरी हम्द और सना के और मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भेजे जाने वाले दुरूद के फूलों के।
बस इन गुलदस्तों को कबूल फरमा और हम पर अपनी बरकतों के फूल बरसा और अपनी बरकतों से हमारे घर भर दे। हमें वो ताकत अता फरमा जो हमारे दोनों हाथों में नहीं है, मगर हमारी दुआओं में वो ताकत मौजूद है कि तेरी ताकत के साथ मिलकर दुनिया में अजीम इनकलाब बरपा कर सके। ये वो पैगाम है जो मैं इस पस मंजर के बाद आपके सामने आपको पेश करना चाहता था, और मैं उम्मीद रखता हूँ कि जैसा कि हमेशा ये मुखलिस वफादार जमात खुलफा की हर अपील पर लब्बैक कहती है, वो इन बातों को समझकर इस बात को अपना शियार बना लेगी, अपनी फितरत सानिया बना लेगी कि इन तमाम अमूर को मद्देनजर रखते हुए रूहानी इनकलाब के लिए कसरत से दुआएं करेगी और खुदा से ऐसा ताल्लुक जोड़ेगी और दुआ के जरिए और ताल्लुक के जरिए ऐसा मिजाज पैदा करेगी कि गोया वही एक ही टटीरी है जिसकी टांगों पर आसमान ने गिरना है और उसने दुनिया को उससे बचाना है। इनकिसार और फखर के दरमियान बाज दफा एक बड़ा ही हसीन इंतजाज वाकया होता है। इंकिसार की इंतहा के नतीजे में एक फख्र भी हासिल होता है। जब इंसान मिट जाता है तो सिर्फ खुदा रह जाता है, और जब खुदा रह जाता है तो एक अजीम फख्र उस इंकिसार से पैदा होता है। यही वो फख्र था जो मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता हुआ था, और यही फख्र हमने हासिल करना है, तब दुनिया में साहिब इफ्तिखार बनेंगे। अल्लाह ताला आपके साथ हो, अल्लाह ताला हमारे साथ हो और हमें इन अजीम जिम्मेदारियों को अदा करने की तौफीक अता फरमाए। देखिए इन वाकयात के साथ अहमदियत का एक गहरा ताल्लुक है। मैं मुख्तसरन वो बयान करके फिर अमूमी दुआ की तहरीक के बाद आपसे इजाज़त चाहूँगा। ये जो वाकयात रूनुमा हो रहे हैं रूस में, खुदा ताला ने इल्हामन हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम को इनके आगाज़ की भी खबर दी थी और इनके अंजाम की भी खबर दी थी, और जमात अहमदिया की तकदीर को इन हालात के साथ बांध कर दिखाया था और उसके नतीजे से आगाह फरमा दिया था। चुनाचे हज़रत अक़दस मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने अपने कलाम में, जो नसर का कलाम था या नज़म का कलाम था, आने वाले खतरात का ज़िक्र फरमाया और बताया कि खुदा ताला ने मुझे खबर दी है कि बहुत ही खौफनाक जलजले आने वाले हैं, जिससे मुराद ज़ाहरी ज़मीनी जलजले भी हो सकते हैं लेकिन बहुत बड़ी आलमी आफात भी हो सकती हैं जो तमाम दुनिया को घेर लें, और उनके नतीजे में बहुत बड़े बड़े इनकलाब रूनुमा होने वाले हैं। चुनाचे हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम कलाम में से कुछ आपके सामने पेश किया है, उसमें से एक दो शेर मैं याद दहानी के तौर पर आपके सामने रखता हूँ। आप फरमाते हैं, एक झपक में ये ज़मीन हो जाएगी ज़ेरो ज़बर, नालियाँ खून की चलेंगी जैसे आबे रूदबार, रात जो रखते थे पोशाकें बरंगे आसमन, सुबह कर देगी उन्हें मिसले दरख्ताने चनार, होश उड़ जाएंगे इंसान के परिंदों के हवास, भूलेंगे नगमों को अपने सब कबूतर और हज़ार, हर मुसाफिर पर वो साथ सख्त है और हर वो घड़ी, राह को भूलेंगे होकर मस्त व बेखुद रहवार, मुजमहिल हो जाएंगे उस खौफ से सब जिन्नो इंस, जार भी होगा तो होगा उस घड़ी बहालेदार। ये वो जंग अजीम अव्वल की पेशगोई थी जिसमें हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने खुदा से ख़बर पाकर ये बताया कि उस जंग में कसरत से नेवल जंगें यानी समंदर की जंगें होंगी, किश्तियाँ चलती हैं ताहों कुश्तियाँ, ये भी इसी सिलसिले में आपने फरमाया कि मैं कसरत से किश्तियों को चलता देख रहा हूँ ताकि कुश्तियाँ हों ताकि लड़ाई हों। फिर आपको खुदा ने बताया कि आसमान से आग बरसेगी, हालांकि जिस वक्त आपने ये पेशगोई फरमाई उस वक्त अभी हवाई जहाज भी ईजाद नहीं हुआ था। 1903 का ये कलाम है जिसमें ये जिक्र है, और पहली बार राइट ब्रदर्स ने अमेरिका में 1905 में जहाज का पहला ढांचा दुनिया के सामने पेश किया था। तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि किसी इंसान का कलाम नहीं है। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम को उस जंग की खबर दी गई और उस जंग के बुनियादी इनकलाब की खबर इन अल्फाज में दी गई कि मुजमहिल हो जाएंगे उस खौफ से सब जिन्नो इंस, जार भी होगा तो होगा उस घड़ी बहाल जार।
अब जो करीब की इंसानी तारीख से वाकिफ़ हैं वो अच्छी तरह जानते हैं कि 1903 में ज़ार को दुनिया के अजीम तरीन शहनशाह की हैसियत हासिल थी और ज़ारियत का एक रोप था जिससे दुनिया के किनारे कांपते थे। इतना बड़ा जाबिर बादशाह था, या ज़ारियत अपनी ज़ात में एक ऐसी जबर की मलूकियत थी कि वैसी दुनिया में और कहीं मौजूद नहीं थी। अब ये मिसरा ज़रा गौर से सुने कि ज़ार भी होगा, इससे पता चलता है कि उससे पहले जो खौफनाक जल्जले आने हैं जिनका जिक्र किया जा रहा है, उन जल्जलों के नतीजे में ज़ारियत मुतजलजल हो चुकी होगी और अंजाम तक शायद ना पहुंचे, लेकिन अगर पहुंची तो बहालत ज़ार पहुंचेगी। बस जंग अजीम के खात्मे पर यही वाक़या हुआ और दुनिया के बड़े बड़े अखबारात ने यही सुर्खियां लगाई कि ज़ार की हालत ज़ार। बस हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम को रूस में होने वाले वाक़यात की खबरें या बहुत बड़े आलमी इनकलाबात की खबरें जिनका मरकज़ रूस ने बनना था, खुदा तआला ने बहुत पहले दे दी थी। इस ज़मन में ये याद रखना चाहिए कि जलजलों का जिक्र करते हुए आपने फरमाया ज़ाहरी तौर पर भी ये जलजले आ सकते हैं, बल्कि आएंगे, लेकिन और आफात भी हैं जो जिनको मैं समझ नहीं सकता, लेकिन वो आलमी नौयत की होंगी। अजीब बात है कि इसी दौर में रूस ही में और रूस के मुल्क का इलाकों में ऐसे शदीद जलजले आए हैं जो इन पेशगोइयों का ज़ाहरी तौर पर भी इयादा कर रहे हैं और रूहानी निज़ाम के लिहाज से भी, मानवी लिहाज से भी वो जलजले आए हैं। हम उस दौर में दाखिल हो गए हैं जो अंजाम का दौर है। इसके बाद क्या होगा, इस सिलसिले में हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बताया और इस बात का आपने तज़किरा फरमाया कि मैं अपनी जमात को रूस के इलाके में रेत के ज़र्रों की मानिंद देखता हूँ। इस कसरत से मेरी जमात रूस में फैली है कि जिस तरह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से खुदा ने वादा किया था कि रेत के ज़र्रों की तरह हो जाएगी तेरी नस्ल जो गिनी नहीं जाएगी, इस तरह आपने फरमाया कि मुझे खुदा ने खबर दी है कि रूस के इलाके में ये लोग फैलेंगे। अगर रूस की कामिल तबाही मुराद होती तो फिर ये रेत के ज़र्रे कहाँ से बच जाने। मुराद ये है कि निज़ाम टूटेगा लेकिन रूसी कौम सलामत रहेगी और उसे ये तौफीक मिलेगी कि वो अहमदियत से नूर पाए और नई ज़िंदगी हासिल करे। फिर हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम को 30 जनवरी 1903 ही को रोया में ये दिखाया गया। फरमाते हैं इसी रात ख्वाब में देखा कि गोया ज़ारे रूस का सोटा मेरे हाथ में है और उसमें पोशीदा तौर पर बंदूक की नाली भी है, दोनों काम निकालता है। और फिर देखा कि वो बादशाह जिसके पास बू अली सीना था उसकी कमान मेरे पास है और मैंने उस कमान से एक शेर की तरफ तीर चलाया है और शायद बू अली सीना भी मेरे पास खड़ा है। बू अली सीना चूँकि हिकमत का एक निशान है, इसलिए ये इशारा करना मकसूद था कि ये गलबा तुम्हें हिकमत के ज़रिए अता होगा और ज़ाहरी हथियारों के ज़रिए नहीं। बस उस हिकमत के गलबे का तो अहलामात में जमात अहमदिया के हक़ में फ़ैसला हो चुका है, अब उसकी तैयारियां हमें करनी हैं। और चूंकि मुकाबला बहुत सख्त है, दुनिया की अजीम मादी ईसाई ताकतें भी एक तरफ रूस को आपसे पहले अपने कब्ज़े में करने की कोशिश करेंगी, मुसलमान दूसरी ताकतें जो जमात अहमदिया के सख्त मुखालिफ हैं वो भी उस इस्लाम को रूस में नाफिज़ करने की कोशिश करेंगी जिसको वो बदकिस्मती से इस्लाम समझते हैं, और उन दोनों के पास अजीम ताकतें हैं और अजीम दौलत है और हम चंद निहत्ते आदमी, कमज़ोर आदमी आज ये दावा लेकर उठे हैं और ये यकीन लेकर उठे कि हम वो लोग हैं जो बिल आखिर जीतेंगे, ये दोनों बड़ी बड़ी ताकतें नाकाम होंगी और रूस को नई ज़िंदगी देने वाले हम कमज़ोर लोग होंगे, ये ताकतवर लोग नहीं होंगे। बस इसके लिए तैयारी करें, इल्मी लिहाज से भी, रूहानी लिहाज से भी, ज़ुबानें भी सीखें मशरक़ी यूरोप की ममालिक की, और अपने आप को वक्फ़ के लिए भी पेश करें और दुआओं में कोई किसी किस्म की कमी ना आने दें और यकीन रखें कि जिस खुदा ने ये पेशगोइयाँ की थीं जिनके आधे हिस्से हम पूरा होते देख चुके हैं, इनका बकिया लाजमन पूरा होगा, इसमें कोई शक की बात नहीं। अब मैं आखिर पर
दुआ करवाने से पहले आपको वो असीराने राहे मौला याद दिलाता हूँ जो आपको भूलते नहीं है, मुझे पता है और मुझे भी नहीं भूलते, लेकिन उनका तज़किरा ज़रूरी है, उनकी यादों को ज़िंदा करना और ज़िंदा रखना बड़ा ज़रूरी है। शहदा को खुदा ताला ने ज़िंदा करार दिया, उसका मतलब ये है कि शहदा कौम की ज़िंदगी के ज़ामिन हुआ करते हैं। जो कौमें अपनी ज़िंदगी को भूल जाए वो कैसे ज़िंदा रह सकती हैं। बस शहदा भी अहमदियत के ज़िंदा हैं और असीरान राह मौला ही हैं वो, जो हकीकत में आज़ाद हैं, जो खुदा की नज़र में आज़ाद हैं, जिन्होंने अज खुद अपनी आज़ादियाँ तज कर दी खुदा की रजा की खातिर, हकीकत में वही आज़ाद हैं। और जो खुदा की रजा छोड़ कर आज़ादियों के मज़े लूट रहे हैं वो ग़ुलाम और क़ैद हैं। बस इन आज़ाद रूहों को याद रखो, ये कैद की आज़ाद रूहें तुम्हारी आज़ादी की ज़ामिन होंगी। अपने शहीद जिंदों को याद रखो, क्योंकि उन जिंदों की याद तुम्हारी ज़िंदगी की ज़मानत होगी। अपनी दुआओं में आज भी इनको याद रखो और कल भी याद रखो, जहाँ तक बस चलता है खुदा के हुजूर गिरिया उजारी जारी रखो कि खुदा ताला इनकी तकलीफ़ों को आसान करके हमारे दुख आसान कर दे, हमारे दुख टाल दें। और फिर इन अजीम से मज़ारियों के लिए जिनकी तरफ मैंने इशारा किया, इनके लिए दुआ करें, अपनी नई नस्लों के लिए दुआ करें। वो लोग जिन्होंने बड़ी मेहनत के साथ इस जलसे को कामयाब किया है, वो लोग जो अनसार दीन बनकर मुसलसल मेरे मदद कर रहे हैं अपनी ज़िम्मेदारियों को अदा करने में, उनके लिए दुआ करें। उनमें आप भी हैं और यहाँ के रहने वाले भी खुसूसियत से शामिल हैं। गर्ज़े के तमाम मुखलिसीन के लिए और तमाम बनी नौ इंसान के लिए, हम हकीकत में नफ़रत किसी के लिए नहीं रखते, मोहब्बत सब के लिए है। और मोहब्बत का तकाजा है कि तमाम बनी नौ इंसान की बहबूद के लिए और उनकी फलाह के लिए हम दुआएँ करें। आइए अब हम दुआ में शामिल हो जाते हैं। Thank you.
आमीन सुन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू फी अमानिल्लाह।